ସବୁ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ଆଜିକୁ ସନ୍ଧ୍ୟା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସ୍ୱାଗତ। କାଲି ମୁଁ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କର ଗୋଟିଏ ବାର୍ତ୍ତା ଶୁଣାଇଥିଲି, ଯେଉଁଟାକି ଟିଚର୍ସ ଡେରେ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ରାଷ୍ଟ୍ରକୁ ଆଡ୍ରେସ୍ କରିଥିଲେ ସେତେବେଳେ ସେ କହିଥିଲେ, ଏବଂ ଆମ ଶିକ୍ଷାନୀତି, ନୂତନ ଶିକ୍ଷାନୀତି ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ କହିଥିଲେ, ଏବଂ ଆମ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ କେତେ ପ୍ରଶଂସା କରି କହିଥିଲେ। ଆଜି ଆମେ ଶୁଣିବା ଦେଶର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଆମ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ ନେଇକି। हाँ प्ले कर शिक्षा को लेकर भी श्री अरविंदो के विचार बहुत स्पष्ट थे। वो शिक्षा को केवल किताबी ज्ञान, डिग्री और नौकरी तक की सीमित नहीं मानते थे। श्री अरविंदो कहते थे, हमारी राष्ट्रीय शिक्षा हमारी युवा पीढ़ी के दिल और दिमाग की ट्रेनिंग होनी चाहिए, यानी मस्तिष्क का वैज्ञानिक विकास हो और दिल में भारतीय भावनाएं भी हो, तभी एक युवा देश का और बेहतर नागरिक बन पाता है। श्री अरविंदो ने राष्ट्रीय शिक्षा को लेकर जो बात तब कही थी, जो अपेक्षा की थी, आज देश उसे नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए पूरा कर रहा है। अपने उत्कल प्रदेश में श्री अरविंद इतने क्लियर मैसेज ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କର, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଆମ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ ଏବଂ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ ନେଇ କେତେ କ୍ଲିୟର ମେସେଜ। ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷାନୀତି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ କରିଥିଲେ ତାକୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରୁଛି, ଏବଂ ଆମେ ସବୁ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ରରେ ଅଛେ। ସାରା ଦେଶ ତାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବ, ଲିଡ୍ କିଏ ନେବ? କିଏ ଲିଡ୍ ନେବ? ସରସ୍ୱତୀ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିର ଲିଡ୍ ନେବ ନା ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର ଲିଡ୍ ନେବ? କିଏ ଲିଡ୍ ନେବ? ଏଇଟା ଆଶା କରାଯାଏ ଯେ ଆମର ଯେଉଁ ଅପାଭାବନ ଅଛନ୍ତି, ଦେ ୱିଲ୍ ଟେକ୍ ଦ ଲିଡ୍। ପୁରା ସରକାରୀ ସଂସ୍ଥାରେ ଯେ କାମ ହେବା ଆଗରୁ ଆମର କାମ ହେଇଯିବା ଦରକାର, ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ଏସବୁର ଆୟୋଜନ। ଡବୁଲିଆଇ, ସମ୍ମାନୀୟ ସରୋଜ ଭାଇ ଏବଂ ସମସ୍ତ ସମ୍ମାନୀୟ ଅପା ଭାଇମାନେ, କାଲି ଆମେ ଯେଉଁ ଆଲୋଚନା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଆଜି ସେଇ ଆଲୋଚନାକୁ ଆଗକୁ ନେବାର ପାଳି। ତ କାଲି ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି ସମ୍ପର୍କରେ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଆଲୋଚନା ହେଇଥିଲା, ଏବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଯାହା କହିଲେ ଯେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷା, ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଏଜୁକେସନ୍, ତାକୁ ରୂପାୟନ କରିବା ପାଇଁ ଭାରତବର୍ଷରେ ଏଇ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି ସବୁଠୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇଛି। ଦୁଇଟା କଥା କହିଛନ୍ତି ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର, ଏବେ କହୁଥିଲେ ଅନରେବୁଲ୍ ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର କହୁଥିଲେ, ଯେଉଁଠୁ ହେଉଛି ମସ୍ତିଷ୍କର ବିକାଶ ହେବ ଏବଂ ତା ସହିତ ହୃଦୟରେ ଭାରତୀୟତା ଚିନ୍ତାଧାରା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକର ଯଦି ବିକାଶ ହେବ, ତାହେଲେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭାରତୀୟ ଜଣେ ଭଲ ନାଗରିକ ହେଇପାରିବେ। ଭଲ ନାଗରିକ ମାନେ ଯେ ଦେଶ ପାଇଁ ଉପଯୋଗୀ ନାଗରିକ। ଦୁଇଟା କଥା ଦରକାର, ଗୋଟେ ହେଉଛି ମସ୍ତିଷ୍କର ବିକାଶ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ହୃଦୟରେ ଭାରତୀୟ ଭାବ। କାଲି ମୁଁ ଯେଉଁ କଥା କହୁଥିଲି, ଯେଉଁ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିର ଯେଉଁ ମୁଖ୍ୟ ଗୋଲ୍ସ ଅଛି, ଲକ୍ଷ୍ୟ ଅଛି ବା ଭିଜନ ଅଛି, ଦୁଇଟା କଥା ସେଥିରେ ଖାଲି କୁହାଯାଇଥିଲା। ଗୋଟେ ହେଉଛି ଭାରତୀୟ ଭାବ, ଆଉ ଗୋଟେ କୁହାଯାଇଥିଲା 21st century ସ୍କିଲ୍ସ। ଯେଉଁ 21st century ସ୍କିଲ୍ସ ବା ଏକବିଂଶ ଶତାବ୍ଦୀର କୌଶଳ କଥା କୁହାଯାଇଥିଲା, ସେଇଟା ହେଉଛି ମସ୍ତିଷ୍କର ବିକାଶ। ମସ୍ତିଷ୍କର ବିକାଶଟା କେବଳ ଲାଷ୍ଟ ବେଳକୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ବାକ୍ୟ କହିଥିଲି ଯେ ଏଇଟା ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଆକ୍ୱାରିଂ ମେସିନ୍ ନୁହଁ ମସ୍ତିଷ୍କଟା। ମସ୍ତିଷ୍କଟା ଏମିତି ଗୋଟେ ଯନ୍ତ୍ର ନୁହଁ ବା ଏମିତି ଗୋଟେ ମେସିନ୍ ନୁହଁ ଯେ ଗୁଡ଼ିଏ ଖାଲି ତଥ୍ୟ ମନେ ରଖିବ, ଏଇଟା ସେଇଥିପାଇଁ ହେଇନି। ମସ୍ତିଷ୍କ ହେଉଛି ବିଚାର କରିବ, ଭଲ ମନ୍ଦ ଭିତରେ ବିଚାର କରିବ, ତୋ କେଉଁଟା ଭଲ କେଉଁଟା ମନ୍ଦ, ଏଇ ବିଚାର କରିବାଟା ହେଉଛି କ୍ରିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ। ମୁଁ କାଲି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି ଯେ 21st century ସ୍କିଲ୍ସ ଟିକେ ଦେଖିବେ, ଦେଖିଥିଲେ କିଏ ଗୁଗୁଲରେ? ସରିଗଲା କଥା, ଏଇଠି କେତେଜଣ ଦେଖିଲେ? ଯେତେଜଣ ଦେଖିଲେ ଏବେ କହିବେ ଟିକେ, ଏବେ 21st century ସ୍କିଲ୍ସ କ'ଣ?
आमे कहते हैं शिक्षा जातीय शिक्षा नीति जोटा को अनरेबल प्राइम मिनिस्टर कहते परम प्रभु श्री अरविंद उक्ति की आणिकी श्री अरविंद जातीय शिक्षा को लेकिन नेशनल एजुकेशन को लेकिन से मस्तिष्क विकास यहाँ हूँ क्लीयरली 21st century स्किल्स तो 21st century स्किल्स कौन मस्तिष्क विकास नुह क्लास बही पढ़ेगा पिला गुड़ाए जिनस को मन रख घोष परीक्षा खातर लिख नंबर पाइब यह नुह तो 21st century स्किल्स कौन 21st century स्किल्स से गुड़िक जो गुड़िक स्टूडेंट्स ता कैरियर रे ताकु आगो को नबारे सहाय्य करे इतने 12 स्किल कथा कहि क्रिटिकल थिंकिंग क्रिएटिविटी कोलाबोरेशन मिसी केमिति चलिबा समन्वय कथा हम जोटा कहचे आम स्कूल रे आम भितर गोटे समन्वय रहा दरकार संगति रहा दरकार आप पढ़ुले पाठ्यक्रम समन्वय संगति कथा कहा हो तो सी हूँ कोलाबोरेशन तो जो स्कूल रे पांच जन अच्छा गोटे मन गोटे आत्मा गोटे प्राण नहीं कि सब मैंने केमी श्री अरविंद शिक्षार नीति को प्रकृत पक्ष रूपायन कर चेष्टित हवा दिस इज कोलाबोरेशन एवं क्लासरूम कोलाबोरेशन पिला पिला भितर रहा मीडिया लिटरेसी इनफर्मेशन लिटरेसी टेक्नोलोजी डिजिटल लिटरेसी फ्लेक्सीबिलिटी ये सब गुड़िक हूँ 21st century स्किल्स तो 21st century स्किल की तीन प्रकार भाग तीन टा भाग तीन टा एल कहुई गोटे एल हूँ लर्निंग स्किल तो आप भावत जो कंटेंट पढ़ाऊँ जो विषय वस्तु पढ़ाऊँ विषय वस्तु गुरुत्वपूर्ण आदु विषय वस्तु गुरुत्वपूर्ण नुह बाबर कौन कला केत बचला कौद मरीगला केतटा युद्ध करदेला कौन राजयुद्ध करदेला कौ बही लिखिदेला क्या हरदेला यहाँ गुरुत्वपूर्ण आदु नुह बट से विषय मध्यम कंटेन्ट मध्यम कंटेन्ट तो अल्टिमेटली शिखी सी से कौन सन्देह ना ताम पिले के लर्निंग स्किल डेवलपमेंट हम तो जो लर्निंग स्किल गुड़ा डेवलपमेंट हम आप अधा पाठ पढ़े नए क्लास अधा विषय डिस्कसन ही ना जो पिलार लर्निंग स्किल अच्छी सी तेल आग को जापर निजे निजे पढ़ी निजे निजे बुझीद ये लर्निंग स्किल गुड़ा कौन लर्निंग स्किल गुड़ा हूँ क्रिटिकल थिंकिंग क्रिएटिविटी नुआ ढंग से कमी आप गोटे कम को गीतटा को नुआ ढंग से कमी बोलिए गोटे गप को टिके चेंज करमी कौन करदेपरेंगे गप लिखाई बही में आप गोटे क्यारेक्टर को बदल देते क्यारेक्टर को बदल से गप बदल कोलाबोरेशन यहाँ हूँ लर्निंग स्किल परस्पर ठार शिखा कोलाबोरेशन आज कम्युनिकेशन ये चारिटा मुख्यतः हूँ 21st century लर्निंग स्किल तीन टा एल कथा कहुई गोटे एल हूँ लर्निंग स्किल गोटे एल हूँ लिटरेसी स्किल आउ गोटे एल हूँ लाइफ स्किल प्रत्येक पिलाई स्किल गुड़ा जरूरी जहाँ फल कि से एक विंश शताब्दी में जड़े सफल नागरिक भाव में कार्य कर शिक्षा नीति यही कथा ही कहूँ तो लर्निंग स्किल भर चार सी रही फास्ट सी है क्रिटिकल थिंकिंग द्वितीयटा क्रिएटिविटी सृजनात्मक नुआ नुआ जिनस चिंता करेंगे तृतीय है परस्पर ठार मिसिकी शिखे पे परस्पर ठार मिसिकी शिखे तेणु जिते प्रकार ग्रुप लर्निंग हो पाए क्लासरूम आईधर ग्रुप लर्निंग ना पियर पेयर लर्निंग जोड़ी जोड़ी हो बसिक शिखे ये प्रकार कार्य आपड़ी ग्रुप वर्क करकशप सो क्लासरूम भी एक्जाक्टली से हवा दरकार यहाँ हूँ कोलाबोरेसन हम एवं चतुर्थ कथा हूँ कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन स्किल पिलार डेवलपमेंट हम कम्युनिकेशन स्किल कहले बेसिकली स्पीकिंग स्किल आउ गोटे राइटिंग स्किल स्पीकिंग जो कहि दिस इज स्पीकिंग स्किल आउ गोटे लेखा माध्यम आप मन भाव को परिप्रकाश करेंगे राइटिंग स्किल बहुत लोग अच्छा बहुत कथा कहते बट लिखिपर भाई पाखे 15 मिनट बस लोग आर्टिकल हो मु देखी कि आम के बड़ बड़ ज्ञानी लोक लेखिया कथा कहले बहुत दुर्बल लेखि पारे बढ़िया क्लास ने सो लेखी जो लेखा आरंभ करेंगे मुझे आम सब नारायण डिस्कसन करूँ प्रथम दिन मुझे कहते जो अपा भाई मैंने आसवे वर्कसप्रे सबुदिन अध घंटे लिखे
कारण लिखीदे आप जो जी जिते अधिक लेखा प्राक्टिस कर तार कहवा से मार्जित होवा सिस्टमेटिक आप देखिए राजनीति लोक मैंने कहवे किसी तालमेल से कौन कहती से निजे बुझे एमती मुझे बहुत लोग देखी से घंटे कही सारापर ताको जो पचर जाए तुम कौन कह घंटे घंटाटे भितर तुम पांचटा वाक्य कह से कहीपरि ऋतु तो जहाँ मन को आसा कहे कि लिखा आरंभ कर तार कह अटोमेटिकाली सिस्टमेटिक एवं लिखा आरंभ कर भावे केमी लिखी केमी लिखे बोले कभी भावे नहीं स्कूल अफा भाई मैंने प्राक्टिस करूँ लिखे आज पाठचंड कौन डिस्कसन होगा संगति संगति आप मन को जहाँ गोटे पेज लिखी नहीं जी आप चिंता करेंगे भूल कहते हैं किए कौन खराब भाव ना आपण काम हो लिखा कथा लिखे पुणी पढ़े पुणी करेक्शन करेंगे पुणी पढ़े पुणी करेक्शन करेंगे जदि यही प्राक्टिस चलो आप देखिए आप लेखा के मार्जित होठ पढ़ेगा क्लासरूम सिस्टमेटिक पिलाई एक्जाक्टली से प्रथम भावे ना पिला गोटे परफेक्टली लिख आम टीचर मान एक्सपेक्टेशन पूरा पिला परफेक्टली लिख प्रथम जब परफेक्टली न लिखा तो धमक गाड़ी माड़ ये सब चलो जहाँ फल लिखा से डरीज आखिर के जहाँ लिखा लिखी जाऊ लिख सारापर तक कह पढ़ कौन लिखु आउ कौट परिवर्तन करू तो लेखा सहित तो बही लेखा को मिसा बही लेखा तो लेखा भितर डिफरेन्स कौन अच्छी बही लेखा तो लेखा भितर सामंजस्य कौन अच्छी दिजन पिला जो लिखित दिजन पिला परस्पर सहित आलोचना कर दिजन पिला लेखा को कंपेयर कर यही जो कम कले अटोमेटिकाली क्रिटिकल थिंकिंग डेवलपमेंट हम क्रिएटिविटी डेवलपमेंट हम सो यहाँ पूरा कंपार्टमेंट नुह ट्रेन में कंपार्टमेंट अच्छे ये सब गुड़ा मिसिक अच्छे से गोटे एक्टिविटी भितर क्रिटिकल थिंकिंग डेवलपमेंट हम क्रिएटिविटी डेवलपमेंट हो पार कोलाबोरेशन डेवलपमेंट हो कम्युनिकेशन भी डेवलपमेंट हो पार यहाँ हूँ लर्निंग स्किल यही गुड़ा जब शिखीदेला ये चारिटा स्किल डेवलपमेंट जो गोटे पिला रही आपड़ जब आदो वर्ष सारा जब पाठ पढ़े ना से पाठ पढ़ी शिख तार चार स्किल डेवलपमेंट हमारे जितने शिक्षा नहीं एक्जाक्टली से प्राइम मिनिस्टर जो कथ कहते श्री अरविंद जो कथ कहते गोटे हूँ मस्तिष्क ट्रेनिंग आउ गोटे हूँ भारतीयता विकास तो से मस्तिष्क ट्रेनिंग हम ये जो लर्निंग स्किल मध्यम बही पढ़ाला हमने विभिन्न स्थिति देखिए आलोचना करेंगे गोटे परिस्थिति आने आलोचना करेंगे तापर ता सहित पाठ को जोड़ीदेवे गोटे गाँव में बहुत आप इवीएस क्लास भावे लोक मान बहुत चर्म रोग हो लोक मैंने कुंडे हो डॉक्टर पाक जा कौन तार कारण ही पारे आलोचना करेंगे यहाँ डीआर रोग ना छुआ रोग कहीं ये प्रकार रोग बोले तुम भावु तुम एक्सपीरियंस कौन अच्छी कारण कौन ही थी पारे कारण डिस्कसन होसीपे अपरिष्कार लुगा लोक पिंध पारती तो जो अपरिष्कार लुगा पिंधता कौन कर तुम्हें तेल से पिला निजे कहे जदि पोखरी में पानी दूषित होती तुम कौन कर सो ये सब हूँ क्रिटिकल थिंकिंग संपर्क आलोचना आपण पढ़ेबार अच्छी जल दूषित होने कौन असुविधा हुए आप जल दूषित हो दूषित जल को पीला हईजा हाब ये सब जिन पढ़ाऊे बट आप सिचुएसन आरंभ करेंगे देखो जो परिस्थित यु कैन टेक् एनी गोटे सिचुएसन ताध्यम डिस्कसन करेंगे डिस्कसन कले पिलार क्रिटिकल थिंकिंग डेवलपमेंट हम तर कह तू बहटा को पढ़ी दे पढ़ पढ़ीद बहटा को आप किसी पढ़ा दरकार नहीं जी स्किल चार्टा तर डेवलपमेंट है लर्निंग स्किल क्रिटिकल थिंकिंग क्रिएटिविटी कोलाबोरेशन एंड कम्युनिकेशन तापर आप न पढ़े भी किसी से निजे निजे सब बही गुड़ाक पढ़ीदब आपन को पढ़ा किसी दरकार नहीं परमप्रभु से कथा कहते किसी पढ़ा स्किल तो डेवलपमेंट कर पढ़ कौन किसी पढ़ा दरकार नहीं स्किल मध्यम कंटेन्ट को ट्रांजाक्शन कर ग्राजुआली आप देखिए किसी दिन पर थर ये 2021 नास गोटे नेशनल अचीवमेंट सर्वे आम कौ कौ स्कूल आस पिला दिन जाए पिला परीक्षा करते तृतीय पंचम अष्टम दशम यही थर फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट स्कूल सहित प्राइवेट स्कूल को नहीं 2021 मसीह बाथरूम स्कूल होता सो आ पूर्व केवल केवल गवर्नमेंट स्कूल होता कितु से सरकार चिंता कले केन्द्र सरकार चिंता कले कहे खाली गवर्नमेंट स्कूल कहीं हम गवर्नमेंट स्कूल सहित प्राइवेट स्कूल रिजल्ट को कंपेयर करा
किसी डिफरेंस ना सेम एते शिशु मंदिर रे नियाला ये नियाला नहीं साला पर रिजल्ट असला गवर्नमेंट स्कूल पिलाकर परफॉर्मेंस आ प्राइवेट स्कूल पिलाकर परफॉर्मेंस है आउरी जो डीएवी स्कूल एसो जगह रखाला पिलाकर 10th क्लास रे मातृभाषा रे परफॉर्मेंस बहुत खराब तो से नास जितल हला 2021 मसिया रे ता पूर्वरो दिने हम को सेक्रेटरी हमर जितने डिपार्टमेंट रो से डाकिले कहले एथर ओडिसा गथर केते नंबर रे थिला सर्व भारतीय स्तर रे मु कहली गथर 17 नंबर रे थिला 17 रे मछु माने 16 टा स्टेट पछरे कहले को को स्टेट रे आगर थिले मु कहले राजस्थान एक रे थिला दुई रे थिला कर्नाटक तमिलनाडु एते हि गुजरात रे सब हि कि ओडिसा थिला 17 नंबर रे कहले तमे थोर कोन काम करो कहले सेक्रेटरी डिपार्टमेंट रे मुख्य एथर ओडिसा जे 10 मीटर ऊपर आइबो मुगल कोन कल 10 मीटर ऊपर पळे आसीबो एटा तोरे बड समस्या आ चाकरी कर जेतो कहि परिबे ना एटा होबनी सो मु चिंता कली मुगल नास रो जो परीक्षा रे जो क्वेश्चन पडुची आम पिला माने प्राय से क्वेश्चन सहित संपृक्त नहुंती आम क्वेश्चन सब बहिरु एटी बहिरु क्वेश्चन पडनतो एटा सब अप्लायर क्वेश्चन सब सब प्राय होची एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन एडी पढ़ी तमे तृतीय श्रेणी में पढ़ी थे तमे पानी बोतल नहीं कि स्कूल को आस स्कूल छुटी बेल तुम पाखे अल्प पानी बढ़ी कौन कर जबरदस्ती पी देवी अच्छी ऑप्शन गच मूल ढाल देवी सांग छाड़देवी छाटीदेवी ना बाहर को पी देवी ना पानी धरिक घर को पलि तार उत्तर से चाहूँ गच मूल ढाल देवी परिवेश प्रति पिला सचेतनता केता अछि सेटा गोटे कंपिटेन्सी अछि गोटे लर्निंग आउटकम एक एक क्वेश्चन रो उत्तर को बही रे नै एवं सेटी जेते प्रश्न पड़े आपण बही रे कोन से जगह रे डायरेक्ट उत्तर पाइबे नै साहित्य रो बही रे किछु उत्तर पड़िबो नै गोटे निमंत्रण कार्ड आनि छपाई दियो सरस्वती पूजा रो गोटे निमंत्रण कार्ड लेखाइ दियो कोउ दिन सरस्वती पूजा होउछि तृतीय क्लास रे से पिलार रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छी कि ना सरस्वती पूजा को किए निमंत्रण करमंत्रण करम्नलिखित कौ कार्यटा सरस्वती पूजा हबनी लिखाई लिखाई थोड़ा प्रसाद सेवन हम पुष्पाजलि हम ये हम मनोरंजन कार्यक्रम लिखाई नथिव से ऑप्शन दे थोड़ा मनोरंजन कार्यक्रम प्रसाद सेवन पुष्पाजलि पूजा कौ कम हबनी निमंत्रण कार्ड में उल्लेख कर ये आपते साहित्य भाई घुसी घुसी जाऊना बुझता आप रिडिंग कंप्रिहेंशन ना रिडिंग कंप्रिहेंशन मान पढ़वार बोधगम्यता पठन बोधगम्यता ना सो नास प्रश्न पड़े सो से प्रश्न पचारा मुझे क्रिटिकल थिंकिंग कथ कौन क्रिटिकल थिंकिंग सब जिन कौन जो मत मो मन को गोटे हटात ढुकला पलैसि पलैस ढुकला जब से प्रश्न पांच दस सेट करके दे दबू स्कूल मानू आटलिस्ट प्रैक्टिस करेंगे सो तार दि चार दिन पर मुझे भल भल सार मैडम मानक डाकी मुझे कहली पांच सेट प्रश्न या तृतीय पंचम अष्टम भाषा गणित परिवेश पांच सेट प्रश्न या पूरा मुझे बही रू कि नुह लर्निंग आउटकम नवा लर्निंग आउटकम को नहीं क्वेश्चन करवा सिंपली मुझे गोटे क्वेश्चन उदाहरण दूसरी मैथमेटिक्स तो सब एप्लीकेशन टाइप क्वेश्चन थी गोटे दुकान को जब लिखाई की 30% रिबेट आउ गोटे दुकान लिखा है 20% प्लस 10% रिबेट तुम कौ दुकान को जीव कहीं कोड़े दस मिश्रा तो तीस है ना गोटे जगह लिखा है तीस दीटा जगह दुकान रेट सामान जेको दुकान को गले चलो जो 30% लिखा है से दुकान टाक जी जो 20% प्लस 10% लिखाई से दुकान टाक जी एम आउ गए कौन अप्सन थी चार्टा ये प्रश्न बहि ना यही सब प्रश्न या दिन भर सब स्कूल को छाड़ तार सफ्ट कपी लक्ष्य कौन थी लक्ष्य थी जे से प्रश्न गुड़ाक नहीं कि शिक्षक क्लास आलोचना करेंगे गोटे पेज लिखिल
ए प्रश्न गुड़ाकर उत्तर पाइबाटा आमर लक्ष्य नुह ए प्रश्न गुड़ाक क्लासरूम आलोचना हवा दरकार गोटे प्रश्न थे निम्नोक्त केउ प्राणी जोड़ी अन्य मानकटु भिन्न क्वेश्चन कौ प्राणी जोड़ीटा अन्यटु भिन्न गाई हाथी एटा होला गोटे जोड़ी गाई मनीष ये आउ गोटे जोड़ी गाई कुकुड़ा ये आउ गोटे जोड़ी साप झिटिपिटी आउ गोटे जोड़ी ना कुकुड़ा बतक ये गोटे जोड़ी पांच जोड़ी तो कौटा भिन्न ये पूरा क्लीयर लिखाई प्रजनन को भित्ति करी कौ प्राणी के अंश विस्तार कै मनीष छुआ जन्म कर हाथी छुआ जन्म कर डिफरेन्स ना कुकुड़ा अंडा दूसरी बतक अंडा दूसरी डिफरेन्स ना झिटीपिटी अंडा दूसरी साप अंडा दूसरी डिफरेन्स ना कि गोटे जोड़ी अच्छी गोटे अंडा दूसरी गोटे छुआ जन्म कर उत्तर गुरुत्वपूर्ण कथ नुह कहीं किसी पिला कह ठीक किसी पिला कह ठीक किसी पिला कह सी ठीक किसी पिला कह डी ठीक कौन पर ठीक कौन पर भावुच कौन से उत्तर भूल नुह मॉडर्न पेडागोजी कह कौनसी उत्तर भूल नुह एवं भल शिक्षक सब बेले भूल उत्तर को स्वागत कै शिक्षक मानक गोटे आम टेंडेन्सी थाए आम के माइंडसेट थाए यहाँ हूँ गोटे रोल परसेप्शन थाए टीचर मानक मुझे मोर भी सेमती रोल परसेप्शन थे टिकट भागिले रोल परसेप्शन क्या आप फिल्म देखुए जो लास्ट बेलू हिरोटा मरीज बा मझीरू हिरोइन मर जीव भल लगानी कौन भल लगानी मोटे फिल्म फिर देखते श्रीदेवी बलिदान से हिरोइन मझीरू मरीगला बहुत मोर सांग सब गोटे बेकार फिल्म हिरोइन मर जीव कौन फिल्म देखो लास्ट बेलू हिरो मरी जाऊ आपको भल लगे यहाँ गोटे माइंड रही कौन रोल परसेप्शन मैंने से भिलियन आसो एम गोटे मराबरी कह लास्ट बेलू से हिरो जहा हो ना कहीं से पूरा मरिकी पड़ थी नाक गाटे रक्त बाहर थी सी पूरा तार जीवन न थो सी से उठ घूरी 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 से भिलियन रही सब मारद ये कौन से कौन गोटे शक्ति पाइला ये हूँ आम माइंड रही से ना आमको भल लगे से जो भिलियन जो हिरो को मारद लास्ट बेलू से भल लगे आम यहाँ गोटे माइंड रही रोल परसेप्शन तो टीचर को गोटे रोल परसेप्शन अच्छी नानी कलम थी गोटे पाखे निश्चित खाता देख ला नानी कलम देखिए नुह हाँ कि ना हो ना हाँ बिना नाली कलम से नाली कलम पावरफुल जिनस पिला खातार नाली कलम लिखिदेव आप आलो करदे आप माइंड रही सीए लिख मैंने ब्लू ना ब्लाक आम लिखू नाली आम अफिस जो चिठी लिखुच प्रिंसिपाल हिसाब से चिठी सैन कर ग्रीन इंक आउ किए ग्रीन इंक सैन कर पारे आटेडा रेजिस्टर ग्रीन इंक सैन कर पारे आटेडा रेजिस्टर मुझे केवल ग्रीन इंक सैन करी ये हूँ गोटे गवर्नमेंट रोटे कौन परंपरा सब जानने और जेको चिठी हम ग्रीन इंक सैन हम मुझिका चिठी में ग्रीन इंक सैन कर ब्लाक कर मत आम जो अच्छे क्लर्क कह सर आप ग्रीन में सैन करना बोलिए ब्लाक सैन कले कौन मो सा बदल जाओ ना कौन ये हूँ परसेप्शन कथा गोटे परंपरा रही है भांगे कौन सो गोटे गोटे आम माइंड सेट रही नाली कलम इज भेरी पावरफुल ये परिवर्तन हो पारे आउ द्वितीय कथ हूँ आउ गोटे पावरफुल जिनस हूँ प्रश्न पचार प्रश्न मैंने पूरा पावरफुल अस्त्र गोटे अच्छी प्रश्न पचार देवी पिला जो चगला हो गाड़ी गिरे सारे आप खाली डाक कहीं गाड़ी गिर प्रश्न पचार दूना आप जानते कौ पिला कौ प्रश्न उत्तर दे पार आप जानते कौ प्रश्न उत्तर किए पारे जब भल पिला गाड़ी गिरे अच्छी पूरा छाड़े गोटे हायर अर्डर क्वेश्चन जानते दे पार गाड़ी गिरे अच्छे ना ये हूँ पूरा क्लीयरली अर्जुन जो तुणीर खाए ना कौन से विभिन्न प्रकार अस्त्र थाए गए छोट काटिया सैन्य आस ब्रह्मास्त्र को मारे ब्रह्मास्त्र से थी ये सी गोटे कौन पावर गोटे मंत्र फुकी आसिक हाथ में पहुंच पाखे अच्छी कि छोट काटिया सैनिक आस छोटिया तीरटे मारिका ना जानते मरजी जी ताकि पावरफुल आसला आउ टे पावरफुल अस्त्र तो पिला को कौ प्रकार अस्त्र से उत्तर दे पार शिक्षक को जना
ଏବଂ ସିଏ ସେ ପିଲାକୁ ଦେଖିକି ସେ ବିଦ୍ୟା ପ୍ରଶ୍ନଟା ପଚାରିଦେବେ। ତାପରେ ଗାଳି କରିବା ଆରମ୍ଭ କରିବେ ଆଉ କ'ଣ ଗାଳି କରିବାର ଅଛି ବୋଲି ତ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁଛନ୍ତି ନା। ତ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର ଦୁଇଟା ଅସ୍ତ୍ର, ଗୋଟେ ହେଉଛି ପ୍ରଶ୍ନ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି କ'ଣ ନାଲି ଗାଳି ନାଲି କଲମ। ଏଇ ଦୁଇଟା ଅସ୍ତ୍ର ଯେଉଁଦିନ ଆପଣ ଛାଡ଼ିଦେବେ ସେଇଦିନ ପୁରା ପିଲାଙ୍କ ଲେବୁଲକୁ ପଳେଇବେ। ଏଇ ଦୁଇଟା ଅସ୍ତ୍ର ଛାଡ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ନାଲି ଫାଲିରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବେନି, ଛାଡ଼ନ୍ତୁ ନାଲି। ସେ ପିଲା ନିଜେ କରେକ୍ସନ୍ କରୁ, ଆପଣ କିଏ କରେକ୍ସନ୍ କରିବେ? ଆପଣ କାହିଁକି କରେକ୍ସନ୍ କରିବେ? ଆପଣ ଡାକିଲେ ସୂତ ଲିଖନ୍ତୁ ଦଶଟା, ଏଇ ଖାତା ମୁଁ ଦେଖିବି, ମୁଁ ରାଇଟ୍ କରିବି। କାହିଁକି ଆପଣଙ୍କ ଠିକା ନେଇଛି ରାଇଟ୍ କରିବା ପାଇଁ? ମୁଁ ଶିକ୍ଷକ ହେଇଥିଲେ ମୁଁ କହିଲି ଯୋଉ ଶବ୍ଦଟା ଡାକିଲି ମୁଁ ବହିରେ ଖୋଜିଲ କୋଉଠି ଅଛି ବାହାର କର, ଡିକ୍ସନାରୀ ଆଣିକି ବାହାର କର, ମୁଁ କଳାପଟାରେ ଲେଖିଦେଉଛି ତା ଠିକ୍ ଉତ୍ତରଟା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତମେ ତମେ ନିଜ ଖାତା ଦେଖିକି ଠିକ୍ ହେଇଛି କି ଭୁଲ ହେଇଛି ଗୋଲ ବୁଲାଅ, ତମେ ନିଜେ ଠିକ୍ ମାର, ନାଲି କାଲି ଉଦବନି। ଆପଣ ଉତ୍ତରକୁ କଳାପଟାରେ ଲେଖିଲେ ପିଲାଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ, ପିଲାଙ୍କୁ ଶ୍ରୁତ ଲିଖନ ଡାକିସାରିଲେ, ବହି ଖୋଲ ସୁଶ୍ରୁତ କୋଉଠି ଲେଖା ହେଇଛି ସୁଶ୍ରୁତ, ଡିକ୍ସନାରୀ ଖୋଲ ଡିକ୍ସନାରୀରେ କୋଉଠି ସୁଶ୍ରୁତ ଲେଖା ହେଇଛି, ଯାହା ଯାହା ଖୋଲି ସାରିଲା ପରେ ତାହେଲେ କ'ଣ କୁହ, ନହେଲେ ନିଜେ ଆସିକି କଳାପଟାରେ ଲେଖ। ସବୁ ଲେଖିସାରିଲା ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦଶଟା ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ହେଇଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତମେ ତମ ନିଜ ଖାତାରେ କରେକ୍ସନ୍ କରିଦିଅ, ତମର କେତେଟା ଠିକ୍ କେତେଟା ଭୁଲ, ନାଲି କାଳି ଦେବା ଦରକାର ନାହିଁ। ନା ସିଏ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିବ ରାଇଟ୍, ଏଇଟା ସଠିକ୍ ସଠିକ୍ ନୁହେଁ, ସେ ଶବ୍ଦ ତାରିଖ ଗୋଟେ ଗୋଲ ବୁଲେଇଦେବେ ଦଶ ଥର ଲେଖ ସେଟାକୁ, ତାହେଲେ ସେ ତ ନିଜେ ଉତ୍ତର ବାହାର କରିବ। ଆପଣ କାହିଁକି ଏଥିରେ ନାଲି ଗାଳି ମାରିବେ? ଇଏ ଧୀରେ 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 ଏଇଟା ଟିକେ କମିବା ଦରକାର, ପିଲାମାନେ ସେଲ୍ଫ କରେକ୍ସନ୍ କରିବେ, ନାଲି କାଳିର ବ୍ୟବହାର କମିବ। ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ହେଉଛି ପ୍ରଶ୍ନ, ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିବାର ଗୋଟେ ଯୋଉ ହେଉଛି ପ୍ରଶ୍ନ, ଭଲ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର ଗୋଟେ ମାଇଣ୍ଡ ସେଟ୍ ଯେ ତାଙ୍କ କ୍ଲାସ୍ରେ ପିଲାମାନେ ଭୁଲ କରନ୍ତୁ। ଦୁର୍ବଳ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର ମାଇଣ୍ଡ ସେଟ୍ ଯେ ମୁଁ ଯାହା ପଢ଼ିଛି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସବୁ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର କହିଦେବେ। ଯଦି ଆପଣ ପଢ଼ି ସାରିଲା ପରେ ଆଶା କରୁଛନ୍ତି ଯେ ସବୁ ପିଲା ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦିଅନ୍ତୁ, ସୋ ୟୁ ଆର୍ ଏ ପୁଅର୍ ଟିଚର୍। ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ ପୁଅର୍ ଟିଚର୍ ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି, ମୁଁ ଗୋଟେ 45 ମିନିଟ୍ ପୁରା ଗପି ସାରିଲିଣି ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଇପାରିବିନି, ଦେଇଦେବେ ନା? ନଦେଇପାରିଲେ ଗାଳି କାହିଁକିନା ମୁଁ ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ କରିଛି ବୋଲି ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି। ଏବେ ଭାବୁଛି ଏବେ ପଢ଼ି ସାରିଲା ପରେ ବହିଗୁଡ଼ାକ ପଢ଼ିଲା ପରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଯେ ଦୁର୍ବଳ ଶିକ୍ଷକ ଆଶା କରନ୍ତି ତାଙ୍କ କ୍ଲାସ୍ର ପିଲାମାନେ ସବୁ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଆପଣ କୋଉ ପ୍ରକାରର ଶିକ୍ଷକ ନିଜେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଭଲ ଶିକ୍ଷକ ଯିଏ ସିଏ ଆଶା କରେ ଯେ ତା କ୍ଲାସ୍ରେ ପିଲାମାନେ ଭୁଲ ଉତ୍ତର ବି ଦିଅନ୍ତୁ, ତା କ୍ଲାସ୍ରେ ପିଲା ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ସେ ଆଦୌ ବ୍ୟତିବ୍ୟସ୍ତ ହବନି, ଆଦୌ ବ୍ୟସ୍ତ ହବନି, ଆଦୌ ବିବ୍ରତ ହବନି, କିଛି ବ୍ୟତିବ୍ୟସ୍ତ ହବନି। ଗୋଟେ ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଲା, ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଲେ କ'ଣ ଲାଭ ହବ, ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ଆପଣଙ୍କର କ୍ଷତି। ଦୁଇ ତିନିଟା ପିଲାଙ୍କୁ ପଚାରିଦେଲେ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଇଦେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଭେରି ଗୁଡ୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ, ଅନ୍ୟମାନେ ତମେ ସେମାନେ ଯେମିତି ଉତ୍ତର ଦେଉଛନ୍ତି ସେମିତି ଉତ୍ତର ଦେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର। ସରିଲା, ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ତ ଆପଣ ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ମୁଁ କହିବି ଏଇ ଉତ୍ତରଟା କାହିଁକି ଏମିତି ଦେଲ, ଆଲୋଚନା ହବ, ସେଠୁ ଆଲୋଚନା ଷ୍ଟାର୍ଟ, ଭୁଲ ହେଲେ ହିଁ ଆଲୋଚନା ଆରମ୍ଭ ହବ। ବହିରେ କ'ଣ ଦେଇଛି ଖୋଜ, ଆଉ ଆର ଅଲଗା ଉତ୍ତର ହେଇପାରିବ ବୋଲି କିଏ ଭାବୁଛ, ତମେ ଏମିତି କାହିଁକି ଭାବୁଛ? ଦେଖା ସେ ପିଲା କ'ଣ ଲେଖିଛି ତମେ କ'ଣ ଲେଖିଛ, ଦିହାଙ୍କ ଖାତାକୁ କମ୍ପେୟାର କର। ଯଦି ଏ ପ୍ରକାରର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲିଲା ଭୁଲ ଉତ୍ତରରୁ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ରେ, ତାଠୁ ବଡ଼ କଥା ଆଉ କିଛି ନାହିଁ। ସୋ ଏଇ କାମ କଲେ ପିଲାର କ୍ରିଏଟିଭିଟି ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହବ, ତାର କ୍ରିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହବ। କ୍ରିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ, କ୍ରିଏଟିଭିଟି, କମ୍ୟୁନିକେସନ, ଏଇ ଯେଉଁ ସ୍କିଲ୍ ଗୁଡ଼ା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହବା ପାଇଁ କୌଣସି ମେଡିସିନ୍ ନାହିଁ, ଟାବ୍ଲେଟ୍ ନାହିଁ। ମୁଁ ଆମର ସବୁ ଟିଚର ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସାର୍ ଏଇଟା ତ ଆମେ ଟିଚର ମାନଙ୍କୁ କହୁଛୁ କରୁନାହାନ୍ତି, ମୁଁ କହିଲି କରୁନାହାନ୍ତି କ'ଣ, ଟାବ୍ଲେଟ୍ ଗୋଟେ ଦେଲେ ଭଲ ହେଇଯିବ କି? ଟାବ୍ଲେଟ୍ ଯଦି ଦିଆହବ ଆମର ସରକାର ସବୁଦିନ କହନ୍ତେ ଯେ ସେ ଟାବ୍ଲେଟ୍ ମିଳୁଛି ଆଣ, ଆମ ଟିଚର ମାନଙ୍କୁ ସବୁ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ ଦିଅ, ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ପଜିଟିଭ୍ ଆଟିଚ୍ୟୁଡ଼୍ ହେଇଯିବ, ତାପରେ ଯାଇକି ସ୍କୁଲରେ ପାଠ ପଢ଼େଇବେ, କିଛି ନାହିଁ। ସ୍କିଲ୍ ମାନେ ଗତକାଲି ଆମେ କହିଥିଲେ ଏନି ସ୍କିଲ୍, ସ୍କିଲ୍ ମାନେ ହେଉଛି ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍, ଆପଣ ଯେତେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବେ ସ୍କିଲ୍ ସେତେ ବଢ଼ିବ। ରୋଷେଇ କଲାବେଳେ ଯେମିତି ଦରକାର ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ଆପଣ କରିଦେଲେ ବେଷ୍ଟ ରୋଷେଇଆ ହେଇଯିବେ, ଇଚ୍ଛା ଥିବା ଦରକାର, ଖାଲି ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିଦେଲେ ହବନି। ତା ସହିତ ଆଉ ଗୋଟେ ପରମପ୍ରଭୁ କହିଛନ୍ତି ଚେତନା, ଆପଣଙ୍କ ଚେତନା କେତେ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱମୁଖୀ, ଆପଣ ପଢ଼ିବାକୁ କେତେ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି, ପିଲାଙ୍କୁ କେତେ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି, ସ୍କୁଲକୁ କେତେ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି, କେଉଁ ଚେତନାର କେଉଁ ସ୍ତରରେ ରହିକି ଆପଣ ପାଠପଢ଼ା କାମ କରୁଛନ୍ତି। ଆପଣ ଯଦି ବିରକ୍ତିଭାବ ପ୍ରକାଶ କରିକି ପାଠପଢ଼ା କାମ କରୁଥିବେ, ସରକାରୀ ସ୍କୁଲମାନଙ୍କର ଅବସ୍ଥା କ'ଣ ମୁଁ କହେ, 70 ଭାଗ ଟିଚରଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ନାହିଁ, ଜବରଦସ୍ତି ଆସି କ'ଣ ଗୋଟେ କରୁଛନ୍ତି, 70%, ଆଉ ଅପାଙ୍ଗ ଭଳିଆ 30% ଟିଚର ଅଛନ୍ତି।
आग्रह अच्छी इच्छा अच्छी से उच्चतर चेतनार थी से कम कर उच्चतर चेतनार थी जो आप कम करेंगे से कमटा ऑटोमेटिकली पल पा पाक सब पिला शिखिजी निश्चित जो आप पिला भल पाते स्कूल को भल पाते आप वृत्ति के भल पाते पाठ पढ़ा भल पाते आप चेतना से चेतनाटा परकोलेट कर तौक आप निम्न चेतन अच्छा आप इच्छा ना भाई एवं कहते जहाँ इच्छा ना ये डाक नहीं जबरदस्त डाक बस कौन हम आप निम्न चेतन थे ये बस शुणी आप बस कौन हम कि लाभ हमें सो यदि पिला भल पा ना स्कूल को भल पा ना पढ़ाईप भल पा ना वृत्ति की भल पा ना गोटे बाध्यवाधकता स्कूल को जा 70% टीचर भाया किसी लाभ हाँ से पिला शिखे मुझे सब गोटे उदाहरण दिए जो आप भोक हो घर को आसवे आप बैगन पड़ी गोटे बड़ी भाजी की रखे मानते कि बढ़िया लगे से पखाला खाया कहीं सी गोटे एमती चेतनार स्तर में अच्छा मानते सी आध्यात्मिक चेतना नुह माइंड रोड रही मो छुआटा कमी खाई पेटा फरीजी से शांति आप पेट फुल देह भल रहा होटेल आप खाऊना कि जिते खाऊना देह भल रही खराब हम ये जो दामिका खाद्य ही आप हजार टाँग दुई हजार टाँग दिखुद क्या सीटी जो रोसे करेंगे निम्न चेतना है मोर गोटे काम यहाँ देखते दबे गोटे करदे गले गला कौन मिले से चाकरी कर पैसा रोजगार करेंगे सो से टीचिंग हूँ एमती गोटे जिनस जिते आप प्राक्ट करेंगे हृदय को भल पाई निज भर आपते स्किलटा बढ़ो यो क्रिएटिविटी क्रिटिकल थिंकिंग स्किल गुड़ा जिते अधिक क्लासरूम प्राक्ट करते बढ़ो सो यहाँ है प्रथम एल प्रथम एल्टा कौन थी लर्निंग स्किल एल्टा हूँ लिटरेसी स्किल सो लिटरेसी स्किल कौन लिटरेसी स्किल हूँ मीडिया डिजिटल लिटरेसी यहाँ लिटरेसी स्किल मीडिया स्किल डिजिटल लिटरेसी स्किल आप कंप्यूटर शिखा पड़ो आप बुढ़ा भी नहीं कंप्यूटर शिखी बेले मुझे चाकरी सर कौन कंप्यूटर शिखी मुझे चाकरी सर सहित कंप्यूटर शिखार संपर्क कौन मुझे चाकरी सर मत आम जो स्टाफ कहे कहते सर दिवर्ष अच्छी कौन कंप्यूटर शिखे मुझे दिवर्ष आप दरमा ने कि नहीं दिवर्ष आप दरमा ने ना कंप्यूटर कहीं शिखे तो कंप्यूटर शिखा को बाध्य मुझे डाकि डिजिटल स्किल मीडिया स्किल इनफर्मेशन कम्युनिकेशन स्किल आईसीटी स्किल जो कहते युवा प्रत्येक पिला दरकार 21st century ना से पिला आग को बढ़ी पार ना एवं थर्ड एटा द्वितीय एल लिटरेसी स्किल थर्ड एल्टा हूँ लाइफ स्किल जीवन कौशल बचाप जीवन कौशल कौशल दरकार जमी फ्लेक्सीबिलिटी नमनीय होते रिजिड हे आदू रिजिड हे बी फ्लेक्सीबल पूरा फ्लेक्सीबल हे जिते फ्लेक्सीबल हे यहाँ गोटे बड़ लाइफ स्किल यहाँ गोटे बड़ गुरुत्वपूर्ण स्किल लीडरशिप स्किल नेतृत्व नवर आप कौशल आसो सो यहाँ हूँ आप लाइफ स्किल सोशियाल स्किल डेवलपमेंट हम अन्य सहित कमी मिसिक चलिया पड़े अन्य सहित कमी आडजस्ट करा पड़ो यहाँ हूँ सोशियाल स्किल सो आम पिला क्षेत्र में यही स्किल गुड़ा जब आम डेभलप कर जोटा मस्तिष्क विकास आ मध्यम हम मस्तिष्क विकास केवे पाठ मध्यम हम ना यहाँ को आमको मन रखा पड़ो श्री अरविंद एक्जाक्टली कथा कहते मस्तिष्क विकास हम तक भारतीय चेतनार विकास हम प्रत्येक पिला क्षेत्र में से जो नागरिक हो पार जो नागरिक देश कम करेंगे कहते 5+3+3+4 खाताटा को न देखिकी किए कहीपर टे हाथ टिके जड़े बापा ओके दिज तीन जन चार जन पांच आउ सब तो जो मुझे कथा कहे लर्निंग रिटेनसन पिरामिड गोटे कहे यहाँ हूँ 100% सत लर्निंग रिटेनसन पिरामिड कौन जदि मुझे जहाँ कहूँ आप शुणुंट शुणापे भल लगुव कि भितर आप धरी रखिपर मात्र 5% आउ 95% ये पूरा पवन में सब मिलेगला
काली एते कथा कहि दिली 5+3+3+4 स्ट्रक्चर विद्यालय पाठ्यक्रम रे 5+3+3+4 स्ट्रक्चर कराई छी से 5+3+3 फॉर क्लोज कोन कोन तो के जाने आगु प्रश्न आ जे जे कहिबे आसु तो के जाने प्लीज हां अपा आसु आ जे आगे उत्तर दला अपा आसु दिखला ना भूल हो अपन भूल एदो बा हम कहि छी भूल पई व्यस्त रहबे नी ओके दी दोन जागा सुनो आसु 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 5+3+3+4 कोन आपण जदि 20 दिन एठी 15 दिन 20 दिन रहिया परे जातीय शिक्षा नीति विषय रे दी दिन आलोचना आला परे जदि स्कूल को गला लगु 5+3+3+4 कहि परिबे नी ताले आ कोन कहिबे कोन ताले सिखला आपण भूल ता आपण शिक्षा करे मा आपण कहि भल शिक्षक भूल को भूल हेले खुशी होती आ बाबा जी कहि फाउंडेशन पढ़ियो पिला रा जेडा को जे फाउंडेशनल स्टेज तापरे आसु जे 3 टू 5 से 3 वर्ष से 3 वर्ष दा हो जे पिला मन कर प्रिपरेटरी स्टेज तापरे आसीबो 6 7 8 सेटा हो जे तमरा मिडिल स्टेज ओडे को जाउ छी तापरे आसीबो 4 टा अच्छा सर जो हायर स्टेज में अच्छा सेकेंडरी स्टेज पूरा लास्ट रूम पूरा पूरा डिटेल बुझे दे रही वेरी गुड एक्सलेंट मुझे देखे जी प्राक्टिस जिते कह अभ्यास करेंगे से तो हम स्कूल पे खाली आगे डाक कहे हाँ 5+3+3+4 फाइव टाला अंगनवाड़ी रु स्टार्ट हो जो प्लस टू स्टैंडर्ड टू पर्यंत आम भी कहीपर जो नर्सरी के जी वन के जी टू क्लास वन क्लास टू बर्तमान तो के जी टू नाला से बालवाटिका हो जाए प्लस थ्री जोटा क्लास थ्री क्लास फोर क्लास फाइव पुणी आस प्लस थ्री से सिक्स सेवेन एट तापर आस प्लस फोर से नाइन टेन प्लस टू फर्स्ट ईयर और प्लस टू सेकेंड ईयर जहाँ को फाइव टा को कह जाए फाउंडेशनल स्टेज से लिटरेसी न्यूमेरेसी को इम्पोर्टेंस दि जाए तापर आसटा प्लस थ्री टा को कहुए प्रिपरेटरी स्टेज तापर आस प्लस थ्री से कह जाए मिडिल स्टेज आ प्लस फोर को कह जाए सेकेंडरी स्टेज तो क्लीयरली आम डिस्क्राइब कर क्या गोटे देश में गोटे स्ट्रक्चर जो हूँ ग्राजुआली आम को भी धीरे धीरे से स्ट्रक्चर सहित खाप खाइबा पड़ो प्रथम जो पांच वर्ष यहाँ कहते फाउंडेशन स्टेज बा मौलिक स्तर ओडिया कहले मौलिक स्तर यही पांच वर्ष भितर तीन वर्ष प्रिस्कूल प्रिस्कूल वन प्रिस्कूल टू प्रिस्कूल थ्री तीन वर्ष प्रिस्कूल ग्रेड वन ग्रेड टू यहाँ हूँ फाउंडेशन स्टेज बा मौलिक स्तर बा प्रारंभ स्तर ओडिया कौन मौलिक स्तर कह
बा प्रारंभ स्तर को आटा हूँ पिलार फाउंडेशन स्टेज एवं सबुठ गुरुत्वपूर्ण स्तर होता ये पिला शिखा जी गुरुत्वपूर्ण नुह तार शिखार आग्रह भितर जन्मेटा सब गुरुत्वपूर्ण जिस द्वितीय हूँ फाइव प्लस थ्री तापर थ्रीटा हूँ क्लास थ्री क्लास फोर क्लास फाइव जोटा को कौन प्रिपेरेटरी स्टेज बा प्रस्तुति पर्याय प्रस्तुति पर्याय जोटा मेनली फॉर्मल एजुकेशन पिला को प्रस्तुत कर पंचम श्रेणी पर्यटन कहुटा फॉर्मल एजुकेशन नुह दिस इज प्योरली इनफॉर्मल एजुकेशन क्लास रूम गुड़ा आदू फॉर्मल नुह विषय वस्तु गुड़ा फॉर्मल नुह जिते इनफॉर्मल वे रे विषय वस्तु गुड़ा कन्वर्ट कर बेटर अप टू क्लास फाइव तो तापर तीन टा हूँ फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री जो तापर तीन टा हूँ मिडिल स्टेज बा मध्य स्तर बा मध्य पर्याय जोटा हूँ क्लास सिक्स क्लास सेवेन क्लास एट से विषय वस्तु फोकस टा पलि आस धीरे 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 विषय वस्तु आड़ को जीवाक पड़ो ता पूर्व ये विषय वस्तु गुरुत्वपूर्ण नुह स्किल इज इम्पोर्टेंट पाठ पढ़ार आग्रह जन्मेटा हूँ गुरुत्वपूर्ण एवं लास्ट फोर हूँ सेकेंडरी नवम दशम एकादश और द्वादश यहाँ हूँ माध्यमिक पर्याय माध्यमिक स्तर तो ये चार पर्याय समग्र देशर शिक्षा व्यवस्था धीरे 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 परिवर्तन होगाक जा सबुठ गुरुत्वपूर्ण स्तर हूँ फाउंडेशन स्टेज बा मौलिक स्तर बा प्रस्तुति पर्याय मौलिक स्तर जो आम कौन कहीं गवेषणा कर देखाई पिलार ब्रेन रचाशी परसेंट डेभलपमेंट यर्ष पर्यत हो पर्याय छत आठ वर्ष पर्यंत पिलार ब्रेन रचाशी परसेंट डेभलपमेंट हो जाए यदि 85% डेवलपमेंट यही बयस फाउंडेशन स्टेज होती से समय रे ब्रेन को उपयुक्त खाद्य न मिल ब्रेन टा दुर्बल हो शरीर पर खाद्य दरकार बालान्स डाएट सुषम खाद्य दरकार सेमती ब्रेन पर खाद्य हूँ कौ प्रकार इनपुट दौरान पिला को यदि से चक कल सब घोषाऊँ अड़ा अरुक्ष पर्यटन मरई गोटे गोटे पर लेख एक शहे पर्यटन गणव जबरदस्ती घोषे तो ब्रेन टा पिलार विक हो ब्रेन को प्रॉपर खाद्य मिललानी ब्रेन को प्रॉपर खाद्य हूँ ये सेरलाक हॉर्लिक्स नुह पा खाली डेली सेरलाक गुड़े खुए ब्रेनिंग होटा तर फिजिकाल यहाँ हम तापर से डेब डेब डु कर आप कब डे आप खोई सर्कुलस एनर्जी सी रिलीज करने डेब कौन आप तार जी शक्ति दरकार तार जो सर्कुलस एनर्जी हो कौन कर डेब न डेब जो पृथल काय हम तेणु जमी शरीर पर खाद्य दरकार ब्रेन राद्य हूँ उपयुक्त शिक्षादान पद्धति मध्यम तार ब्रेन को ट्रेन कर घोषेवा मध्यम नुह आद घोषा जीवन नथिंग विल बी इम्पोज श्रीरंग शिक्षार द्वितीय प्रिंसिपल कौन चाइल्ड हैज टू ग्रो इन हिज ओन नेचुरल ग्रोथ प्रोसेस पिला तार कल प्रथम प्रिंसिपल क्या आलोचना करते ना नथिंग कैन बी कट द्वितीय प्रिंसिपल कौन चाइल्ड हैज टू ग्रो इन हिज ओन नेचुरल ग्रोथ प्रोसेस तार ओन नेचुरल ग्रोथ प्रोसेस कौन घोषा नुह आदौ बसवा नुह सुसंध्या मैडम से डिस्कसन करते अंडरस्टैंडिंग द चिल्ड्रेन पिला को बुझा पिला कौन पिला हूँ कल्पना विलासी पिला को कल्पना करने भल लगे जदि कल्पना करने भल लगे आम घोषा कमें आम जो घोषे कल्पना विरुद्ध है तार जो नेचुराल जो लर्निंग प्रोसेस अच्छी तार जो नेचुराल ग्रोथ प्रोसेस अच्छी तो नेचुराल ग्रोथ प्रोसेस हामपर है किसी इम्पोज कर लिबर्टी दिखाई पिला को वी हैव टू नोरिश द इनर पोटेंशियल ऑफ द चाइल्ड पिलार जो अंतर्निहित जो पोटेंशियल अच्छी ताकू डेवलप करने को पड़ो ताकू डेवलप हो पार ये घोषा घोषी मध्यम हो पार एक शहे पर्यटन पिला जो गणुच्छी आप स्कूल घर को जो अतिथि पलि आसे
कौन करेंगे पिला को बाप मा साथ में रख देवे ये पचीस को प्रश्न पढ़ के कह दे पापा मामू जो आसे आपण से घटी आपटा थे एवं भी घरे छोट पिला गोटे बंद दलु एक पचीस को प्रश्न पढ़ा बंद दलु के शिखीचु अठर को शिखीचु अठर को शिखी नहीं चार वर्ष अठर को शिखी नहीं आम पिला ध्वंस करते এটা হচ্ছে শ্রীরঞ্জনের দ্বিতীয় প্রিন্সিপাল সম্পূর্ণ বিরোধী এটিকার ইনর পোটেনশিয়ালিটি আমি কিছু কাম কলনি ইনর পোটেনশিয়াল ডেভেলপমেন্ট কাম কলনি এটিটা আমি ইম্পোজ কলে শ্রীরঞ্জন কোথায় কিছু ইম্পোজ করা যাবি তুমি কাহিত ঘোষাইব ঘোষাইব কম ভাই কম ভাই ঘোষাইবা ঘোষাইবার কোনো আবশ্যকতা নেই কাহিকি পিলা ঘোষিব তার পাওয়ার অছি পোটেনশিয়াল অছি সে বুঝিব নিজে তিয়ারি করিব কোন কি আছে দ্বিতীয় শ্রেণীতে গুণন দ্বিতীয় শ্রেণীতে দ্বিতীয় শ্রেণীতে পুরো গুণন আছে এক রু পাঁচ ক পর্যন্ত পড়িয়া শিখিব বেশি নয় সকল তো বয়স হইব তার বৌদ্ধিক বিকাশ কো আখ্যা করে রাখি করে তৈরি করাইছে when the child will go to class 2 সে পাঁচ ক পর্যন্ত পড়িয়া শিখিব শিখিব মানে তিয়ারি করিব বুঝিব নি তিয়ারি করিব ইম্পোজ করা যাবে ঘোষিবাটা হচ্ছে ইম্পোজ তো সে স্কুল যাই না আপনার কাহিনী পঁচিশ বছর শিখুচ্ছি আইনস্টাইন হব কিছু হবনি শিখিবার যে আগ কমি যাব কিন্তু প্রথম যে এল কথা আমি কহিলে ক্রিয়েটিভিটি ক্রিটিক্যাল থিঙ্কিং এটা হবনি এটা কিছু বি হবনি তো ফাউন্ডেশন স্টেজে উপযুক্ত ভাবে যদি আমি পিলাকে ঠিক ভাবে ট্রেন ন করিবা তার ব্রেন র ডেভেলপমেন্ট হবনি তেমনি ব্রেন র যে 85% ডেভেলপমেন্ট সেই সময় হওয়া কথা সেটা বাধাপ্রাপ্ত হয়ে যাব তো 85% ডেভেলপমেন্ট কত হবে ম্যাক্সিমাম ডেভেলপমেন্ট কত হবে যেতবে সে নিজে সব জিনিস ডিসকভার করিব সেটা কল্পনা কো প্রয়োগ করিব তার কল্পনা হচ্ছে কোন কল্পনা হচ্ছে মুসাটি হাতি টিয়ে থিলা মুসাটি হাতি কো নাত মার দেলা একচুয়ালি হাতি কি মূষা নাক মারিয়া কথা হাতি পিঠে বসি বাঘ বাঘ পিঠে খেলি পড়ি তারপরে তো কহিলেন হাতি পিঠে বাঘ বসিব বাঘ পিঠে বলে ছেলে বসিব অবাস্তব জিনিস যাব হঠাৎ বহিলু তো বড় বড় বিজ্ঞ লোক মানে কহিলে পিলার তো নেচর হচ্ছে কল্পনা বেলা তাকে সে দেখিয়া ভাল লাগুথ মোটু পটলু ছোটা ভীম টম জেরি সেটি বিলেই বিলেই আসিকি মূষা আসিকি বিলেইকি নাত মারুথ সে কিন্তু দেখুছি তাকে কারণ সে উদ্ভট কল্পনা করে সাত আট বর্ষ পর্যন্ত পিলার নেচর হচ্ছে উদ্ভট কল্পনা করব তেমন তাকে সেই সময় সেই প্রকার গপ কহবে সেই প্রকার গপ সে ক্লাসে তৈরি করব সে টুনা টুনি হয়ে পড়ে ছেলে ডরে পানি কাপড় সরকারি বিদ্যালয় যে বই আছে যে ঝলমল পানি দেখিকি ছেলের গাধেয়া মনে হল পানি ভিতরে পশিগলা মাছ দেহের তা গোড় বাজিগলা মাছ তা গোড়কু কামুড়ি দেলা ছেলের দেহ ঝিমঝিম হয়েগলা সেই দিন ছেলে পানি ভিতরে যায় না ইয়ে হচ্ছে উদ্ভট কল্পনা এটা কোটি এমনি হয়ে নথিব বহুত গপ অছে সেমি উদ্ভট কল্পনা করিয়া পাই ক্লাসে সুযোগ দিয়া যাব পিলা কহিব সেমি গপ আসি কহ কোটি সেমি গপ শুনিছু কালি কোন দেখিলু টম জেরি আসি কহ ক্লাসে সে কথা বলি এইটা কলে যাই পিলার মস্তিষ্কর 85% ডেভেলপমেন্ট হব যদি সেই জায়গায় 85% ডেভেলপমেন্ট হয়ে গেল তা উপর লেভেল কু সে পিলা চাললা আর কিছু অসুবিধা নাই তেমন সেই এই যে মু কালি যে কথা কইলি যে ন্যাশনাল পলিসি গোটে পলিসি পলিসি পরে কোন কইলি করিকুলম করিকুলম পরে সিলাবাস তারপরে বহি টেক্সটবুক আম পাখে কো জিনিস থাকে কেবল টেক্সটবুক আমি সে পলিসি কোন আছি পলিসির লক্ষ্য কোন কেবে বুঝু না আমি ডাইরেক্ট গোটে বহিটা পাই যাও বহিটা কো পড় সারু তো কালি পলিসি বিষয়ে গোটে বহি আপনাকে লিখিলি পলিসি কোন তো এইটা হচ্ছে গোটে করিকুলম এটা হচ্ছে ফাউন্ডেশন স্টেজের করিকুলম এই যে প্রথম পাঁচ বর্ষ তিন বর্ষর প্রি স্কুল এবং ক্লাস ওয়ান ক্লাস টু এই প্রথম পাঁচ বর্ষ পাই এইটা হচ্ছে করিকুলম কোন পড়া হব কেমিতি পড়া হব কাহিকি পড়া হব স্কুল কেত সময় খোলিব কেতে সব ডিটেল এতে লেখা হয়েছে পাঁচ বর্ষ এই প্রথম পাঁচ বর্ষ যে ফাউন্ডেশন স্টেজ ফাউন্ডেশন স্টেজ পাই এটা হচ্ছে করিকুলম আকু নেই কি আপনার তৈরি হব সিলাবাস সিলাবাস তৈরি হওয়ার পর আসবো টেক্সট বুক বহুত পছ কথা তেমন টিচার কোউট বুঝিবা দরকার
पॉलिसी पॉलिसी ऊपर मुझे आप दीटा कथा कही पॉलिसी रे शिक्षार लक्ष्य कौन ताको जानवा दरकार से अनुसार विद्यालय कार्यक्रम हम तापर से आसला करिकुलम करिकुलम पर आस सिलेबस तैयारी हम सिलेबस तैयारी पर टेक्स्ट बुक तैयारी हम सो ये जो करिकुलम कथा कह फाउंडेशन स्टेज रे एतरे पूरा क्लीयरली कहुई जे फाउंडेशन स्टेज रे करिकुलम केमिति हम जे बेसिकली दी जनकर शिक्षा तत्व को लेकिन ये फाउंडेशन लेवल करिकुलम तैयारी जन हूँ श्री अरविंद आउ जन हूँ स्वामी विवेकानंद कथा को लेकिन बेसिकली फोकस कराई जो करिकुलम तो ये कौन कहुच्छे इंडियन विजन ऑफ एजुकेशन हाज बीन ब्रॉड एंड डीप भारत शिक्षा व्यवस्था जो लक्ष्य अच्छी ये अति गभर यहाँ को सहज सब लोक मैंने बुझीपरि मुझे कहूँ जो गभरता यहाँ हूँ सब तार गुरुत्वपूर्ण जिनस हूँ स्पिरिचुआलिटी ये साधारण लोक मैंने बुझीपरि शिक्षा क्षेत्र शिक्षा सहित स्पिरिचुआलिटी शिक्षा हूँ गोटे जोग शिक्षक जो जोगी सी पूरा जोड़ी क्या सहित विद्यालय सहित पिला सहित पिला चेतना सहित से प्रपर शिक्षा हम से कहुए कौन सी देश शिक्षार तत्व एक कहुए ये कौन भारतीय शिक्षा तत्व कहुई भारत शिक्षा व्यवस्था कहुई भारत शिक्षा दर्शन में कहुई एवं ये करिकुलम आई कौन कही एजुकेशन फाउंडेशन इयर में कौन हम इट मस्ट फोस्टर द इनर एंड एक्सटर्नल डेवलपमेंट खाली एक्सटर्नल डेवलपमेंट ना आपड़ कौन के शिखिले कौन कहले यहाँ हृदय को परिवर्तन कर आत्मा को परिवर्तन कर चेतन परिवर्तन आण शिक्षार लक्ष्य हूँ से शिक्षार लक्ष्य कौटी नुह जे के कंटेन्ट आम पिला पढ़ेदे पिला से घोषिदेव घोषिक परीक्षा लिखीदेव किसी नंबर पाईला बापा मसी टीचर भी खुशी इटा शिक्षा नुह भारत शिक्षा व्यवस्था हूँ डीप रूटेड एत चेर एक तलू आसी बुझा भारी कष्ट कितना आम से बुझे पर्यटन मुझे बुझे फ्रांक डीप रूटेड कौट सृष्टि शिक्षा व्यवस्था ये करिकुलम ये कही पूरा क्लीयरली पूरा बोथ इनर एवं एक्सटर्नल डेवलपमेंट हम एवं लर्निंग अबाउट द एक्सटर्नल वर्ल्ड ये जो बाह्य परिवेश जो पृथ्वी की देखुची ता विषय जो पिला शिखब से सहित तार इनर रियलिटी सेल्फ सहित जोड़ ये तो सुंदर बाहर परिवेश जहाँ सब देखा सी निज भर सहित जोड़ मो भर के सुंदर हम भगवान के सृष्टि केमी तैयारी करप्रिसीएट कर गोटे पावरफुल सत्ता को आप्रिसीएट कर जी सृष्टि तैयारी ये हूँ इंडियन एजुकेशन सिस्टम मूल तत्व ये करिकुलम तापर गुरुत्व ये करिकुलम गुरुत्व दे गोटे पिलार पंचकोश विकास हम पंचकोश विकास कथा कह उपनिषद को कौट हाई जानी बट पंचकोश विकास कथा कह पंचकोश विकास रे तार सब लेयार दिखाई जोटा कि आम कल कहते इंडियान कल्चर ट्राडिशन पर्यवेक्षित तो प्रथम लेयार का हूँ गोटे हूँ अन्नमय कोष बा फिजिकल डेवलपमेंट श्री एक्जाक्टली ये कथा कही सब से अन्नमय कोष हाई फोल्ड डेवलपमेंट हाई फोल्ड पंचस्तरीय विकास जोटा हूँ इंडियन ट्रेडिशन फाउंडेशन भारत ट्रेडिशन जो रही भारत परंपरा रही तार एक मूलदुआ यटा प्रत्येक शिक्षक बुझा दरकार प्रथम कोषटा कौन अन्नमय कोष अन्नमय कोष खाइबा दरकार भल खाद्य दरकार पिला डेफिनेटली ना फिजिकल डेवलपमेंट हम यहाँ कह अन्नमय कोष ता पर कोषटा को कह अन्नमय पर प्राणमय कोष अन्नमय कोष आप देखिए श्रीरंजन फिलोसफी सहित आम कंपेयर करवा जो डेवलपमेंट कथा एक्जाक्टली सब ये कथा आसो अन्नमय कोष पर आसा प्राणमय कोष जोटा हूँ लाइफ फोर्स एनर्जी लाइफ फोर्स एनर्जी शरीर जो अच्छी
फोर्स जो अच्छी से एनर्जी भी पिला फिल करिया दरकार तार डेवलपमेंट हम खाली खाई दे ये हाँ अन्नमय कसर परवर्ती सरकार हूँ प्राणमय कसा तापर हूँ मनमय कसा मनमय कस हूँ माइंड लेयर मस्तिष्क विकास हम मानसिक विकास हम पिलार सब जी फॉरेन कंट्री एजुकेशन सिस्टम सिस्टम देखिए ये हूँ से जो मानसिक विकास पर्यंत सीमित रही जाइए भारतीय शिक्षा व्यवस्था से आहरी दीपाद आगे जाइए मानसिक विकास सीमित नहीं मानसिक विकास मैंने आप गोटे पाठ पढ़े कि घोषाईदे नंबर रखीदे पाठ घोषात व बुझुत पिला बुझी था ज्ञान आहरण कर नंबर रखीदे यहाँ कह मनमय कोश बा माइंड लेयर बा मानसिक स्तर विकास विज्ञानमय कोश विज्ञानमय कोश में कह इनर सेल्फ इंटेलेक्चुअल लेयर इंटेलेक्चुअल लेयर सो मेंटल लेयर गोटे अच्छी इंटेलेक्चुअल लेयर गोटे अच्छी दुटा डिफरेन्स अच्छे मेंटल लेयर मैंने आप गए इनफर्मेशन को मन रखीदे मेंटल लेयर किंतु जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो जो लाइफ स्किल डेवलपमेंट हो जो क्रिटिकल थिंकिंग डेवलपमेंट हो क्रिएटिविटी डेवलपमेंट होता हूँ इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट जो लर्निंग स्किल गुड़ा जो डेवलपमेंट हो सो लर्निंग स्किल डेवलपमेंट क्या डिपेंड करते हैं इनफर्मेशन इनफर्मेशन आपर को पलैले इनफर्मेशन उपर को पलैले विज्ञानमय कोश कह लास्ट कोश कह आनंदमय कोश ये हूँ पूरा स्पिरिचुआलिटी कथा इनर सेल्फ पिला इनर सेल्फ को डिस्कवर कर निजक डिस्कवर कर कहीं कौन कर जीवन मत कौन दिखाई इटा दो दिन पिला डिस्कवर करदब शिक्षा मध्यम तार पाठपढ़ा संपूर्ण हो गला अन्य सब देश मैंने चतुर्थ लेवल पर्यटन मैक्सीम जाती से खाद्य खाद्य पर जो एनर्जी रहा आइडेंटिफाई कर एनर्जी क्रिएट कर खाद्य रु आम जो कह प्राणमय कोश तापर आसला मनमय कोश तापर आसला विज्ञानमय कोश विज्ञानमय कोश है पाठर सब लास्ट लेवलटा जो आम कौन क्रिटिकल थिंकिंग 21st सेंचुरी स्किल्स विज्ञानमय कोश यहाँ हूँ इंटेलेक्ट इंटेलेक्ट कह क्रिटिकल थिंकिंग क्रिएटिव थिंकिंग एनालिटिकल थिंकिंग ये स्किल गुड़ा पिलार डेवलपमेंट हम अगर जेकोसी देश जानतु अगर सब देश मानक ये स्किल गुड़ा भारी गुरुत्व दिखाऊँ जो सब देश मैंने आगू आदेश कि चारि नंबर लेयर रही आउरको लेयार ना बट भारतीय एजुकेशन सिस्टम तापर को जाकि कौन से आउ गए लेयार अच्छी से आनंदमय कोश ये सब कम कौन कर आनंद पाइबा इनर सेल्फ निज को निजे चिन्हवाई निजर डेवलपमेंट हाँपाई जो निजर डेवलपमेंट है नहीं निज को निजे चिन्ह पार्ला नहीं से जन्म नहीं कौन पाई महत् कर्म करने पृथ्वी परिवर्तन में सी गोटे एजेंट हवाक आँ कौन पृथ्वी एक विराट परिवर्तन पर प्रस्तुत साइपर जो टीचर सब बेस्ट उपाय जो माँ जो प्रश्न पचारे पृथ्वी जो एक विराट परिवर्तन में प्रस्तुत तुम्हें साइपर कि आम सब बेटर वे साय कर कारण आम जो पे याल्फ को रियलाइज करेंगे से जो आनंदमय कोश को अतिक्रम करके लोक ये साइपरें जो मैंने अच्छा श्री अरविंद धारा ये जो पूर्णांग शिक्षा सहित जो मैंने जड़ित खाली जड़ित रही पूर्णांग शिक्षा को जो मैंने बुझी से पृथ्वी परिवर्तन रे नुआ नुआ लोक या पंचम कोश पर्यंत आसिकी डेवलपमेंट हो पांचटा जाक कोशर डेवलपमेंट हो सो अन्नमय कोश हो पाए प्राणमय कोश हो पाए तापर मनमय कोश तापर विज्ञानमय कोश तापर आनंदमय कोश सो आनंदमय कोश हूँ आनंद पाइबार कोश यहाँ हूँ सेल्फ रियलाइजेशन आपंकर चेतनार अभ्युदय हम पिलार सो पिला जो रियलाइज कर चेतना धीरे धीरे ऊर्धमुखी होती से आनंदमय कोश को टच कर भारतीय शिक्षा व्यवस्था यही कथ गुरुत्व ये जातीय शिक्षा नीति ये जो नुआ पाठ्यक्रम यह ही कर पूर्व कौन सी पाठ्यक्रम ए भाया डिस्कसन करना
ଏଟା ହଉଛି ଭାରତର ଉପନିଷଦରୁ ଆସିଛି ଏ କଥା ଏବଂ ଏଗୁଡ଼ାକୁ ଆନାଲିସିସ୍ କରିକି ଆମର ଶ୍ରୀରଙ୍ଗଙ୍କର ନ୍ୟାସନାଲ ଏଜୁକେସନ ତିଆରି କରାଯାଇଛି। ତେଣୁ ଶିକ୍ଷାର ସବୁଠୁ ଉଚ୍ଚତମ ସ୍ତର ହେଲା ପାଠ ମନେ ରଖିକି ନମ୍ବର ରଖିବା ନୁହଁ, ଆମେ ନିଜକୁ ନିଜେ ପଚାରିବା ଆମ ସ୍କୁଲରେ ଆମେ କ'ଣ କରୁଛେ, ଆମେ କୋଉ ଲେୟାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଇଛେ ପିଲାର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟର, ତିନି ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ଟୁ ସମ୍ ଏକ୍ସଟେଣ୍ଟ ଚାରି ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ଚାରି ନମ୍ବରଟା ତ ବହୁତ କଷ୍ଟ କାମ, ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବରଟା ତ ଆହୁରି ବହୁତ କଷ୍ଟ। ଚାରି ନମ୍ବର ଯେତେବେଳେ ପିଲାର କ୍ରିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ, କ୍ରିଏଟିଭ ଥିଙ୍କିଂ, ଆନାଲିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ ଏଇଭଳିଆ ଯେତେବେଳେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ ଗ୍ରାଜୁଆଲି, ତାର ସେଲ୍ଫ ରିଅଲାଇଜେସନ ସେତେ ଭଲ ହେବ। ସେଇଟା ଡେଭଲପ ନ କରିକି ଆପଣ ଯେତେ ସେଲ୍ଫ ରିଅଲାଇଜେସନ କରୁଥିବେ କିଛି ଲାଭ ହେବନି, ଫଳ ହେବନି। ଯେଉଁଦିନ ତାର ଆନାଲିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ, କ୍ରିଟିକାଲ ଥିଙ୍କିଂ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ, ସେ ଆନାଲିସିସ୍ କରିବ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଘଟଣା କାହିଁକି ଏମିତି ହେଉଛି, କ'ଣ ପାଇଁ ପ୍ରଥମ ପାରିବ ଯୁଦ୍ଧରେ ବାବର ହାରିଗଲା ଜିତିଗଲା, ଭାରତ ତ ଏତେ ଲୋକ ଥିଲେ ଇଂରେଜମାନେ ପଶି ଆସିଲେ କ'ଣ ପାଇଁ, ଏ କଥାର କୌଣସି ଜାଗାରେ ଉତ୍ତର ନାହିଁ। ଆମ ବହିରେ କ'ଣ ଅଛି, ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦକୁ ଗୁରୁତ୍ୱ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦ ମଣ୍ଡଳୀ ତ ହେଲା ତ, ଆଉ ପରୀକ୍ଷାରେ ଏଇ ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦ ଗୁଡ଼ିକୁ କାଳକ୍ରମ ଅନୁଯାୟୀ ସଜାଅ, ଏଇ ଘଟଣା ଗୁଡ଼ିକୁ କୌଣସି ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦ ମଣ୍ଡଳୀ କ'ଣ କରିବ କହୁନାହାନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ଏବେ କିଛି କାମରେ ଆସୁଥିଲା, ଯେଉଁ କଳିଙ୍ଗ ଯୁଦ୍ଧ ହେଇଥିଲା ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 269ରେ ମୋର ମନେ ଅଛି, ବୋଧେ 269 261 କ'ଣ ହେଲେ କିଛି କାମରେ ଆସୁଛି, କିଛି ନାହିଁ, ହେଲେ ଜବରଦସ୍ତି ଘୋଷା ହଉଥିଲା, ଘୋଷି ତା ପାଇଁ ଗୋଟେ ମାଡ଼ ଖାଉଥିଲୁ, ପରୀକ୍ଷାରେ ସେଇଟା ଘୋଷି ଘୋଷି ଯାଉଥିଲୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟପ୍ଦ ଲେଖିବା ପାଇଁ, କ'ଣ ହେଲା କ'ଣ ନାହିଁ, ସିରାଜ ଦୋଲା କାହାକୁ ମାରିଦେଲା, ସିଏ କାହାକୁ ହାଣିଦେଲା, ଇତିହାସ ଏହା ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ହେଇନି, ଇତିହାସ ପଢ଼ାଇକି ଆନାଲିସିସ୍ କରନ୍ତୁ କ'ଣ ପାଇଁ ଭାରତବର୍ଷରେ ଏତେ ଲୋକ ଥିଲାବେଳେ ବି 40 କୋଟି ଲୋକ ଥିଲେ, ଏଇ ହଜାରେ ଥର ନାଚିବେ, ଆସ ନାଚିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା ଡ୍ୟାନ୍ସ। ଟିଚରଙ୍କର ଯଦି ଫିଜିକାଲ ଫିଟନେସ୍ ନଥିବ ସେ ନାଚିପାରିବେନି, ତାଙ୍କୁ ଲାଜ ଲାଗିବ, ଆଉ ଲାଜ ଲାଗିବାର କ'ଣ ଅଛି, ପିଲାଙ୍କ ସହିତ ନାଚିବ କ'ଣ, ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଷ୍ଟେଜ୍ରେ ଯଦି ପାଠ ଯଦି କେଉଁ ଉପାୟରେ ପଢ଼ାଯିବ ସେ କଥା କୁହାଯିବ, ସବୁଠୁ ଉପଯୁକ୍ତ ଉପାୟ ହେଉଛି ଖେଳ, କେତେ ଖେଳ କରାଇପାରୁଛନ୍ତି, ଖେଳ ସହିତ ପାଠକୁ ଯୋଡ଼ିଦେବେ, କବାଡ଼ି ଖେଳ ବର୍ତ୍ତମାନ କେତେ ଜଣ ଅଛନ୍ତି ତମ ଦଳରେ, 4 ଜଣ, ଆଉ 2ଟା କୁଆଡ଼େ ଗଲେ କିରେ ନା, 2ଟା ମରିଗଲେ, କେତେ ଜଣ ଥିଲ 6, 6ରୁ 4 ଗଲା କେତେ ଜଣ ନାହାନ୍ତି, 2 ଜଣ, 6-2=4, ହଇରାଣ। ତାର ଉପାୟ ଯେଉଁଗୁଡ଼ା ଅଛି ସବୁ ବିଭିନ୍ନ କ୍ଲାସ୍ରେ ଡିସ୍କସନ୍ ହେବ, କେମିତି ପଢ଼ା ହେବ, କିଛି ମୂଲ୍ୟାୟନ ନମ୍ବର ଫମ୍ବର ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିବ ନାହିଁ ବୋଲି ପାଠ୍ୟକ୍ରମ କହିଛି, ଏ ନମ୍ବର ଫମ୍ବର ଆସୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନୁହଁ, ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଷ୍ଟେଜ୍ ପାଇଁ ଗୁଡ଼ାଏ ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ଆଉଟକମ୍ ଅଛି, ତା ଅର୍ଥ ପ୍ରିସ୍କୁଲ ପରେ ପିଲା କେଉଁ କାମ କରିପାରୁଥିବା ଦରକାର, ପ୍ରିସ୍କୁଲ 1 ପରେ, ପ୍ରିସ୍କୁଲ 2 ପରେ ପିଲା କ'ଣ କ'ଣ କାମ କରିପାରୁଥିବା ଦରକାର, ପ୍ରିସ୍କୁଲ 3 ପରେ ପିଲା କ'ଣ କ'ଣ କରିପାରୁଥିବ ସବୁ ଲେଖା ହେଇଛି, ତ ଆମେ ବହିକୁ ଦରକାର, ପିଲା ନିଜର ଶରୀର ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଜାଣିବ କହିବ ଆମେ ବହି ଦରକାର, ସେ କହିବ ମୋର ହାତଟେ ଅଛି ଆଉ କ'ଣ, ଏଇଟା ହାତ ହେଲା ଜୋରରେ କିଏ କେତେ ଜୋର ହଲେଇ କରିବ, ହାତକୁ ନେଇକି ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ କର, ହାତରେ କି କି ପ୍ରକାର କାମ କର, କେତେ ଉପାୟରେ ହଲେଇ କରିବ, ଏମିତି ହେଲା ଏମିତି ଏମିତି ହେଲା ସାର୍ ହେଲା, ଇଏ ଗୋଟେ ମଜା ତ ଆଉ କ'ଣ, ପିଲା ଫିଲ୍ କରିପାରିବ ନା, ପାଠ ପଢ଼ା ହେଉଛି, ଗୋଡ଼ ଗୋଡ଼ରେ କ'ଣ ହେବ, ଫୁଟବଲ ଖେଳ ହେବ, ଆସ ଫୁଟବଲ ଖେଳିବାକୁ ଯା, ଫୁଟବଲ ଖେଳ ହେବ, ଦୌଡ଼ିବା ଯାଇ ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ଦୌଡ଼ିବା, ସେ କ୍ଲାସରୁମ୍ ଭିତରେ ବି ଦୌଡ଼ିବା, ପଛକୁ ଟ୍ରେନ୍ ଭଳିଆ ଦୌଡ଼ିବା, ରେଳ ତାହେଲେ ଚୁପ୍ ଚୁପ୍, ରେଳ ତାହେଲେ ଚୁପ୍ ଚୁପ୍ ଚାଲିଲା, ଆଗରେ ଜଣେ ଗୋଟେ ଗ୍ରୀନ୍ ପତାକା ଦେଖେଇବ ଚାଲିଲେ, ରେଡ୍ ପତାକା ଦେଖେଇବ ରହିଲେ, ନିୟମ ନିୟମ ମାନିବା, ଏଇ ପ୍ରକାରର କାମ ଚାଲିବା ପାଇଁ ବହି କ'ଣ ଦରକାର। ଯଦି ମୋ ପାଖରେ କମ୍ପିଟେନ୍ସି ଲିଷ୍ଟ ଅଛି, କମ୍ପିଟେନ୍ସି ଲିଷ୍ଟ ମାନେ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ ସରିଲା ବେଳକୁ ପିଲା କ'ଣ ଶିଖିଥିବ, ଏ ବର୍ଷଟା ସରିଗଲା ବେଳକୁ ପିଲା ଏହା ଶିଖିବ, ଯଦି ମୋ ପାଖରେ ସେ ଲିଷ୍ଟ ଅଛି ବହିରେ କିଛି ମାନେ ନାହିଁ, ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ, ନାହିଁ ନିଜ ପାଳି ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅପେକ୍ଷା କରିବା, ଆ ପାଇଁ କ'ଣ ବହି ଦରକାର। ଆପଣ କ୍ଲାସ୍ରେ କହିବେ ତମେ କେତେବେଳେ ନିୟମ ମାନିବନି, ବହିରେ ଲେଖାଇଦେବ ନିୟମ ମାନିବନି, ସବୁବେଳେ ଧାଡ଼ିରେ ଯିବ, ନିଜ ପାଳି ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅପେକ୍ଷା କରିବ, ଏ ତ ସବୁ ଜାଗାରେ କୁହାହଉଛି, ସବୁ ନିୟମ ଭାବୁଛନ୍ତି, ଟ୍ରେନ୍ରେ ଗଲାବେଳକୁ ନିୟମ ଭାବୁଥିବେ, ବସ୍ରେ ଚଲାବେଳକୁ ନିୟମ ଭଙ୍ଗା ହଉଥିବ, ମିଡ୍ ଡେ ମିଲ୍ ସ୍କୁଲରେ ସେଠି ନିୟମ ନଥିବ,
क्लास रु बाहर लाबल को नियम नथिबो को त नियम नै कि तो वही लिखाई छी गाड़ी करी जीबा निज पाली आसीबो पर्यंत अपेक्षा करियो एटा बही पढेला हो भने हम त प्रार्थना बोली बोली आस्तुले सत कहिबा को के डरिबी सत कहि पछे मल्ले मरिबी मते ठीक सिखाओ साईं है किसी धन दरकार नहीं धन दरकार नहीं धन तो दरकार नहीं आउ यही अशी भाग लोक करपसन कहीं करते धन तो कार की दरकार सब से प्रार्थना भगवान को बोलते छोट दिन समस्ते भगवान को प्रार्थना करते प्रभु मत एम साहस दि मत एम शक्ति दि मोर धन धन दरकार नहीं धन दरकार नहीं करपसन कहीं करते लाच नौ सत कह क्या डरि सत कह पचे मल्ले मरीजी मरीजी पचे मीछ कह सब मीछ कौता सो प्रार्थनार कौन मानुला सो नियम मानवा यहाँ स्कूल ने प्रथम अपा भाई मैंने नियम को मानुवा दरकार आदर्श देखिले पिला नियम मानव मुझे गोटे स्कूल जाइए नयगढ़ क्लास सारा आप विश्वास करें टाइम हूँ तीन टा खंडा हम तीन टा साढ़े तीन टा क्लास सारा कागज पिला फिंग फोपाड़ी पूरा मानते आप देखने मानते विरक्त लगे बेले मुँह कल दीदी बस था मुझे मुग चार पांचटा कागज को उठेली उठे आस्टबिन में पकईदेली सब पिला उठेदे पूरा सफाई गला गोटे मिनट मुझे कहीनि आप किसी कहना दरकार नहीं जिते यदि कहते नियम मान सत कह भल पा हुआ कि मानवे आग आम को देखा पड़ो आमे प्रथम तापे गोटे रोल मॉडल हवा से पिला से कम गुड़ा कर तेणु ये फाउंडेशन स्टेज रे प्रत्येक क्लास कॉम्पिटेंसी अच्छी कॉम्पिटेंसी माने दक्षता दक्षता माने पिला कौन करी सो जो कॉम्पिटेंसी गुड़ा अच्छी क्लास वन प्रथम श्रेणी सरला बेलू पिला से कॉम्पिटेंसी हासिल कर द्वितीय श्रेणी जहाँ कॉम्पिटेंसी अच्छी द्वितीय श्रेणी सरला बेलू से कॉम्पिटेंसी गुड़ा हासिल कर तेणु कंटेंट इज नॉट इंपोर्टेंट कंटेंट इज नॉट इंपोर्टेंट कॉम्पिटेंसी आर इंपोर्टेंट मु खाली गोटे कॉम्पिटेंसी आपको उदाहरण देवी एटा होची प्री स्कूल वन में एंजॉय फैमिलियर सॉन्ग एंड पोएम आप बही कौन दरकार फैमिलियर परिचित गीत एवं पोएम गीत आउ जो लोकल गीत फीत सुधा अच्छी आपको एंजॉय कर आपको एंजॉय करने बही गोटे दरकार जेको गोटे मन रू गीत आना मन रू गोटे गीत आए बोलिए न्यूज पेपर रू गीत बाहर कले बोलिए बोलना भितर पिला विभिन्न प्रकार खाली धरिकी किए बजेब किए एमती बजे एंजय करवा दरकार ना जबरदस्त जो बोलिए एंजय कर मुझे स्कूल मानक कौन अच्छी सब किण डबा गुड़ा रखते किण डबारे दीटा बाड़ी रखी टन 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 कर यहाँ बाध्य बाध्यतंत्र किसी पैसा दरकार नहीं टीण डबा गोटे डबा थी आउ दीटा काठी रखी बाउंस काठी बजेले एने बड़ बड़ चाइना पात्र अच्छी तरह पानी रखीदे टंग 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 कर बजुच्च विभिन्न प्रकार डबा सब रखते कौ डबा भितर रखते मटर क्या भितर गोड़ी क्या भितर सोरस क्या भितर कौन कौन सब रखते क्या भितर बा रखते झन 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 कर गीत चलला ये काम सब चलला गीत चलला ये काम सब चलला एंजय कर पिला आप जानपर आसिकी जो एंजय करें तो एंजय करने छोट पिला जहाँ दरकार कर तो डेली गोटे गोटे गीत बोलो एका दिन पूरा गोटे गीतर पूरा बोल देवे जदि गोटे गीत आठ दस पद अच्छी आम एका दिन क्या पूरा बोलू ना आज गोटे पद अभिनय मध्यम हम सब पिला बोलिए अभिनय करेंगे बाजा बजे कि बोलवा गोल रे ठिया है कि बोलिबा चलला एटा गोटे कंपिटेंसी आम कहूँ लर्निंग आउटकम्स यू भाषा यू बहि लिखाई करिकुलम यहाँ हूँ लर्निंग आउटकम शिक्षण फलाफल तार्थ शिखबार यहाँ हूँ फलाफल जदि पिला न शिखी ये फलाफल देख पार ना जदि पिला शिखी ये फलाफल देख पार देखा गोटे गीत बोलू सी सांगे सांगे आस गोटे गीत बोलू थोड़ा से आसी भावु थोड़ा कौटा बोलि
ତାପରେ ତାକୁ କହୁଛି ସେଇଟା ବୋଲୁ ମୁଁ ସେଇଟା ବୋଲୁ ଆରେ ସେ ତ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛି ମାନେ ଯୋଉଟା କହିବେ ସେଇଟା ବୋଲିବ ଯେକୌଣସି ଗୀତ ତାକୁ ଭାବିବା କ'ଣ ଦରକାର ଯଦି ପଚାଶଟା ଗୀତ ଆପଣ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ଭିତରେ ଦୁଇ ବର୍ଷ ଭିତରେ କୋଡ଼ିଏଟା କି ତିରିଶଟା ଗୀତ ବୋଲୁଛନ୍ତି ଗୋଟେ ବର୍ଷ ଭିତରେ ସେ ଯେକୌଣସି ଗୀତଟା ବୋଲିଦେବ ବାଧା ବଜେଇକି ବୋଲିଦେବ ନାଚ କରିକି ବୋଲିଦେବ ଅଭିନୟ କରିକି ବୋଲିବ ସେତେବେଳେ ଜାଣିବ ସେ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛି ଆଉ ବାଛି ବାଧା କଥାରେ ତୁମ ପରି ଛୋଟ ପିଲାଟିଏ ଇଚ୍ଛା ନାହିଁ ତାକୁ ଟିକେ ଖେଳି ବୋଲି ବୋଲ ଏନ୍ଜୟ କରୁନି ଏନ୍ଜୟ କରୁଥିବା ଦ୍ୱାରା ତୁମ ପରି ଛୋଟ ପିଲାଟିଏ ଗାଁ ସାହିର ଚାଟ ସିଏ ଚେହେରା ତାର ଡଉଲ ଡଉଲ ବୁଝିଲେ ତାର ସରିକିଏ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛି ଆପଣ ଦେଖିକି ଜାଣିଦେବେ ଟିଚର ଦେଖିକି ଜାଣିଦେବେ ଯେ ପିଲା ଏନ୍ଜୟ କରୁଛି କି ନାହିଁ ସୋ ଏଇ ଯୋଉ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଷ୍ଟେଜରେ ପାଠ୍ୟପୁସ୍ତକ ନଟ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ନୁହଁ ଏଇ ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ଆଉଟକମ୍ ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଁ ଯାହା ଅଛି ଏଇ ତିନିଟା ଡୋମେନ୍ରେ ତିନିଟା ଡୋମେନ୍ କହିଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡୋମେନ୍ଟା କ'ଣ କହିଥିଲି ଉତ୍ତମ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସୁସ୍ଥତା ବଜାୟ ରଖିବେ ଦ୍ୱିତୀୟଟା ସେଇଟା ଫଳପ୍ରଦ ଭାବ ବିନିମୟକାରୀ ହେବେ ତୃତୀୟଟା ସଂଯୁକ୍ତ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀ ହେବେ ଏବଂ ନିକଟ ପରିବେଶ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ରହିବେ ସଂଯୁକ୍ତ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀ ମାନେ ଯୋଉ କାମ ହବ ପୁରା ମନ ପ୍ରାଣ ସବୁ ଲଗେଇକି କାମ କରୁଥିବ ହାପାଜାଡ଼ଲି ମୁଁ ଫୋଲ୍ ହାର୍ଟେଡ଼ଲି ଭଲ ପାଉଥିବ ପୁରା ଯୋଡ଼ି ହେଇଯାଇଥିବ ଏବଂ ତା ପରିବେଶ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ହେଇକି ରହିଥିବ ଏ ତିନିଟା ଯାକ ଡୋମେନ୍ରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଲାସ୍ ପାଇଁ କମ୍ପିଟେନ୍ସି ଲେଖା ହେଇଛି ଟିଚରଙ୍କର କାମ କ'ଣ ସେ କମ୍ପିଟେନ୍ସି ଗୁଡ଼ା ବୁଝିବା ଦରକାର କମ୍ପିଟେନ୍ସି ବା ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ଆଉଟକମ୍ ବୁଝିଲେ ସେ ଅନୁଯାୟୀ କାମ କରିବେ ବହି କ'ଣ ଦରକାର ବହି ଦରକାର ନାହିଁ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଦରକାର ନାହିଁ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଦରକାର ନାହିଁ ଟିଚର ଯଦି ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ଆଉଟକମ୍କୁ ବୁଝିଲେ ସେ କ୍ଲାସରୁମ୍ରେ ସେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବେ ସୋ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ଷ୍ଟେଜ୍ ବିଷୟରେ ଏତିକି ବେସିକ୍ କଥା ଆମେ ଯେଉଁ କୁହାଯାଇଛି ଯେ 85% ବ୍ରେନ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ ଯଦି ଏଇଭଳିଆ କାମ କରାଯିବ ତାହେଲେ 85% ବ୍ରେନ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଘୋଷେଇବେ 85% ବ୍ରେନ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେବ ନାହିଁ କାଲିର ଯୋଉ ପ୍ରଶ୍ନ ଯଦି କିଛି ଅଛି ସେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉପରେ ଟିକେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଆଜିର ଯଦି ବି କିଛି ସନ୍ଦେହ ଅଛି ତାପରେ ବି ଆଲୋଚନା କରିବା ତଥାପି ଏନି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଯଦି କିଛି ଡାଉଟ୍ ନାହିଁ ମାନେ ଆପଣ ସବୁ ବୁଝିଛନ୍ତି ନହେଲେ କିଛି ବୁଝି ନାହିଁ ଆଜି ତ ସବୁ ଯାହା କହିଲି ପୁରା 100% ବୁଝିଗଲେ ବା କିଛି ବୁଝିନାହାନ୍ତି ବୋଲି କିଛି ଡାଉଟ୍ ନାହିଁ ଏଇଟା ହଉଛି ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ର ଲକ୍ଷଣ ଆମେ ଜାଣିଲୁ ଓକେ ଅପାଙ୍କର ଗୋଟେ ବଢିଆ ପ୍ରଶ୍ନ ଏଇଟା ହଉଛି କରିକୁଲମ କରିକୁଲମରେ ଲେଖା ହେଇଛି କେମିତି ପଢା ହବ କ'ଣ ପଢା ହବ କେମିତି ପଢା ହବ ଏ ପଢ଼ାହବାର ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର ରୋଲ୍ କ'ଣ ସ୍କୁଲର ରୋଲ୍ କ'ଣ ଟିଚରଙ୍କ ରୋଲ୍ କ'ଣ ମୁଁ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଦେବି ମୋତେ ମୁଁ କେଉଁଝର ଡାଇରେକ୍ଟର ଥିଲାବେଳେ ମୋତେ ଦିଆହେଇଥିଲା ସାଇନ୍ସ ମେଥଡ଼ ପଢ଼େଇବା ପାଇଁ ମୋତେ ଆମର ସମସ୍ତ ଷ୍ଟାଫ୍ ମାନେ କରେ କହିଲେ ଆପଣ ସାଇନ୍ସ ମେଥଡ଼ ପଢ଼ାନ୍ତୁ ଆମେ ଅନ୍ୟ ଗୁଡ଼ା ପଢ଼େଇଦେବୁ ମୁଁ ତମେ ସବୁ ସବୁ ଆଗ ନେଇ ନୂଆ ଯାଅ ଯାହା ବଳିବ ମୋତେ ହବ ଇଂଲିଶଟା ଛାଡ଼ିକି ଇଂଲିଶ ମେଥଡ଼ ମୁଁ ପଢ଼ିନି କେବେ ମୁଁ କହିଲି ଇଂଲିଶ ମେଥଡ଼ଟା ଛାଡ଼ିକି ମୋତେ ଯାହା ଦେବ ପଢ଼ିବି ପଢ଼ିବା କଥା ତ ନାହିଁ ଗୋଟେ କାମ କରିବା କଥା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାପ୍ଟର ଗୋଟେ ଥାଏ ବିଜ୍ଞାନ ଶିକ୍ଷାର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ମାନେ ବିଜ୍ଞାନ କ'ଣ ପାଇଁ ପଢ଼ା ହେଉଛି ସିଲାବସରେ କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି ୟୁନିଟ୍ 1 ବିଜ୍ଞାନ ଶିକ୍ଷାର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଓ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ବିଜ୍ଞାନ ଶିକ୍ଷାର ବୃହତ୍ତର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଏଇଟା ଲେଖା ହେଇଛି କେଉଁଥିରେ ସିଲାବସରେ ଆମର ସିଲାବସ ନଥିବ କିନ୍ତୁ ସିଲାବସଟା ହେଉଛି ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସମାନ ମାନେ କେଉଁଝର ଡାଇରେକ୍ଟରେ ମୁଁ ଥିଲି କେଉଁଝର ଡାଇରେକ୍ଟ ପାଇଁ ସିଲାବସ ଯାହା ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଡାଇରେକ୍ଟ ପାଇଁ ସେୟା ଯେତିକି ଡାଇରେକ୍ଟ ସିଟି ସ୍କୁଲ ଅଛି ଓଡ଼ିଶାରେ ସିଲାବସ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସିଟି କୋର୍ସର ସିଲାବସ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସମାନ ସବୁ ପାଇଁ ପ୍ରାଇମେରୀ ସ୍କୁଲର ଗୋଟେ ସିଲାବସ ଅଛି ପଞ୍ଚମ ଶ୍ରେଣୀରେ ଏହା ଏହା ପଢ଼ା ହବ ଏଇଟା ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ସ୍କୁଲ ପାଇଁ ସମାନ ସିଲାବସ ଇଜ୍ ଫିକ୍ସଡ ଫର୍ ଅଲ୍ ସ୍କୁଲ୍ସ ଆମର ଯେଉଁ ସିଲାବସ ଅଛି ଆମର ଯେଉଁ ଯେତିକି ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର ଅଛି 600 ପ୍ଲସ୍ ସ୍କୁଲରେ ସିଲାବସ ସମାନ ପଞ୍ଚମ କ୍ଲାସ୍ ସିଲାବସ ପାଇଁ ସମାନ କରିକୁଲମଟା ସମାନ ନୁହଁ କରିକୁଲମ ହେଉଛି ଡାଇନାମିକ୍ ସୋ ମୁଁ କେମିତି ପଢ଼ାଉଥିଲି ମୁଁ ପିଲାଙ୍କୁ ଦିନେ କହିଲି ଆମର 50 ପିଲା ଥିଲେ ମୁଁ କହିଲି ଯାଅ 10ଟା ସ୍କୁଲକୁ ଯିବ
ଗୋଟେ ଗୋଟେ ସ୍କୁଲକୁ ପାଞ୍ଚ ଜଣ ତମେ ନିଜେ ପ୍ଲାନ୍ କର, ତମେ ତ ଛୋଟ ପିଲା ନୁହଁ ନା, ସତର ଅଠର ବର୍ଷ ହେଲାଣି, ତମେ ପ୍ଲାନ୍ କରିପାରିବନି କିଏ କୋଉ ଗ୍ରୁପରେ ଯିବ, ପ୍ଲାନ୍ କରିକି ତମେ ଯାଅ। ଗୋଟେ ସ୍କୁଲକୁ ଯିବ ପାଞ୍ଚ ଜଣ, ଯାଇକି ବିଜ୍ଞାନ କ୍ଲାସ୍ରେ ତାଙ୍କ ସାର୍ ପଢ଼ାଉଥିବେ ସ୍କୁଲରେ, ତାଙ୍କ କ୍ଲାସ୍ ପଛପଟରେ ବସିବ, କହିବେ ଯାଇକି ପଛପଟରେ ବସିବ, କିଛି ପଚାରିବନି, ଆଦୌ ପାଟି କରିବନି, ଚୁପଚାପ ବସିବ। ସେ ଶିକ୍ଷକ ଯାହା କରୁଛନ୍ତି ସବୁ ଲେଖିବ, ଯାହା କରୁଛନ୍ତି ଏ ରୁଜେଡ଼ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା କଲେ ଲେଖିଚାଲିବ। ଏଇ କାମଟା ଯେମିତି କଲେ, ଏଇ କାମଟା ମିନିଟିଏ କଲେ, ଏଇଟା ତିନି ମିନିଟ୍ କଲେ, ଏଇ ପାଞ୍ଚ ମିନିଟ୍ କଲେ, ନୀରବ ରହିଗଲେ କି ସମୟ, କିଛି କଲେନି, ପିଲାଙ୍କ କାମ ଦେଇକି ଚୌକିରେ ବସିଲେ ଲେଖିବ। ପିଲାମାନେ କାମ କଲାବେଳେ କ'ଣ କରୁଥିଲେ ଲେଖି ଚାଲିବ। ତାପରେ କ୍ଲାସ୍ ସରିଲା ପରେ ସାର୍ଙ୍କୁ ପଚାରିବ, ସାର୍ ଆପଣ ଯାହା ପଢ଼ାଉଥିଲେ କ'ଣ ପାଇଁ ପଢ଼ାଉଥିଲେ, ଏଇଟା ପଚାରିବ। ସେ ସାର୍ ଯାହା କହିଲେ ତାକୁ ତମ ମୋବାଇଲ୍ରେ ରେକର୍ଡିଂ କରିକି ଆଣିବ। ଇଏ ଯାଇକି କ୍ଲାସ୍ ପଛରେ ବସିକି ସବୁ ଲେଖିଲେ, କ୍ଲାସ୍ ସରିଲା ପରେ ସେ ଯେଉଁ ପାଞ୍ଚ ଜଣ ଯାକ ଯାଇକି ସାର୍ଙ୍କୁ ପଚାରିଲେ, ସାର୍ ଆପଣ ଯାହା ପଢ଼ାଉଥିଲେ କ'ଣ ପାଇଁ ପଢ଼ାଉଥିଲେ। ସେ କହିଲେ ପିଲା ସଜୀବ ନିର୍ଜୀବ ଭିତରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ ଦର୍ଶାଇ ପାରିବ, ସଜୀବ ସଜୀବ ବିଷୟରେ ତାର ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ହବ, ନିର୍ଜୀବ ବିଷୟରେ ତାର ଜ୍ଞାନ ଲାଭ ହବ। ମୁଁ କହିଲି ସିଧା କହିଛି ଲେଖିକି ଆଣ, ଦେଖ ଏବଂ ରେକର୍ଡିଂ କରିକି ଆଣ, ତୋ କ୍ଲାସ୍କୁ ପଳେଇ ଆସିଲେ। ଏଥିରେ ମୋ ରୋଲ୍ କ'ଣ କିଛି ଅଛି? ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୋ ରୋଲ୍ ଦେଖିଛନ୍ତି? ମୁଁ ଖାଲି ବାଟଟା ବତେଇ ଦେଇଛି, ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଯାଇକି ପୁରା ଘଣ୍ଟେ ଦେଢ଼ ଘଣ୍ଟା ସ୍କୁଲରେ ରହିକି ଆସିଲେ। ଆସିଲା ପରେ ମୁଁ କହିଲି ଗ୍ରୁପ୍ରେ ବସିଯାଅ, ଯେଉଁ ସ୍କୁଲରେ ଯେଉଁ ଯାଇଥିଲ ଗୋଟେ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ବସି ଗୋଟେ ରିପୋର୍ଟ ଲେଖ। ସେ ଶିକ୍ଷକ କ'ଣ କହିଲେ, ତମେ ଭାବୁଛ ସେ ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷକ 45 ମିନିଟ୍ ପଢ଼େଇଲେ ପିଲା କ'ଣ ଶିଖିବ? ତମେ ତମ ସାର୍ ଲେଖ। ତାପରେ ଗୋଟେ ବହି ଥିଲା ସମାଧାନ ବହି, ତାକୁ ଦେଲି, ଏଇ ବହିଟାକୁ ପଢ, ତମେ ଯାହା ଲେଖିଛ ଏଇ ସମାଧାନ ବହିରେ ସେଇଆ ଲେଖା ହେଇଛି, ଦେଖିଦେଲ ଟିକେ ମିଳିଗଲ। ଇଏ ମୁଁ ଏମିତି ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ଟ କଲି। ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଗା ଜଣେ କହିବ ବହିଟାକୁ ଖୋଲିକି, ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ବିଜ୍ଞାନ ଶିକ୍ଷାର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଓ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ବିଜ୍ଞାନ ହେଉଛି ଏପରି ଏକ ବିଷୟ ଯାହା ପୃଥିବୀକୁ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରେ, ବୁଝୁଛ କ'ଣ? ଏହା ହେଉଛି ଏକ ସିଷ୍ଟମେଟିକ୍ ଶିକ୍ଷାଦାନ ପଦ୍ଧତି। ସୋ ସିଏ ଏମିତି ପଢ଼େଇଲେ, ମୁଁ ଏମିତି ପଢ଼େଇଲି। ସୋ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସେସ୍ ଦିଆହେଉଛି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ। ଆପଣଙ୍କ ସ୍କୁଲରେ ଯୋଗ ପ୍ରାଣାୟାମ କରାହେଉଛି, ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍କୁଲରେ ଯୋଗ ପ୍ରାଣାୟାମ କରାହେଉନି। ସୋ ଏଠି ଯେଉଁ ପିଲା ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ପାଇଲା ସେଠି ସେ ପାଇଲା କି? ସେଠି ଟିଚର ନାଚ ଗୀତ ଖେଳ ମାଧ୍ୟମରେ ତମେ ସେଟା ପଢ଼ାଉଛନ୍ତି, ଏଠି ଆପଣ ପିଲାଙ୍କୁ ବସିଥିଲେ ଲେଖ, ମୁଁ ଯେଉଁ ଡାକୁଛି ଲେଖ, କୃଷକ ସକାଳୁ ଉଠି ଲେଖିଲ, କ'ଣ ଲେଖିଲ କୃଷକ? ତ ଇଏ ଗୋଟେ ବେକାରିଆ ଜିନିଷ, କୃଷକ ଆତ୍ମଜ୍ଞାନୀ ଲେଖ, ମୁଁ ଏକ କୃଷକ, ମୋ ନାଁ ହେଉଛି କ'ଣ, କ'ଣ ମୋ ନାଁ ମଙ୍ଗୁଳୁ, ତା ନାଁଟା ଭଲ ନାଁ ହବନି ଗୋଟେ କେତେବେଳେ, ତା ନାଁଟା ଏମିତି ମଙ୍ଗୁଳୁ ହବ, କ'ଣ କ'ଣ ହବ, ଏ ଆମ ସ୍କୁଲରେ ଶିଖାଇବ, ତା ନାଁଟା କେତେବେଳେ ହବନି ଗୋଟେ ପୁରା ଗୋଟେ ଆଜିକାଲି ଯେଉଁ ସବୁ ନାଁ ବାହାରୁଛି ପ୍ରିୟଦର୍ଶୀ, ଏଭଳିଆ ନାଁ ବାହାରିବନି, କୃଷକର ସେମିତି ନାଁ ହେଇପାରେନି। ମୁଁ ସକାଳୁ ଉଠି କ'ଣ ସେ ଯେଉଁ ଭାଷା ଗୁଡ଼ା ମୋର ମନେ ପଡ଼ୁନି, ସୂର୍ଯ୍ୟ କ'ଣ ଅନ୍ଧାର କ'ଣ ସେ ଅନ୍ଧାର କ'ଣ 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 ସବୁ ଥିଲା ସବୁ, ସେ କର୍ମରେ ଆପଣ ଘୋଷିବେ, ପରୀକ୍ଷା ହେଲେ ଲେଖିବେ, ଏମ୍ବିଡ଼ି ବହିରେ ଥିବ। ଆଉ ଜଣେ କହିବ କୃଷକ ବିଷୟରେ, ମୁଁ ଟିଚର, ମୁଁ କହିବି କୃଷକ ବିଷୟରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଶବ୍ଦ କୁହ, ମୁଁ ସବୁ ସବୁ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକ ଲେଖିଦେଲି, ମୁଁ ଆକୁ ନେଇକି ବାକ୍ୟ ତିଆରି କର, ଲେଖିକି ଗୋଟେ ପାରାଗ୍ରାଫ୍ ତିଆରି କର, ଇଏ ଗୋଟେ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ। ଆଉ ଜଣେ ଟିଚର ଗୋଟେ ଚିତ୍ର ଆଣିକି ଦେଖେଇଲ, କବା ଆ ବିଷୟରେ ଲେଖିଲ, ଆଗ ଆଗ କୁହ ତାପରେ ଲେଖ। ସୋ ତିନିଟା ଜାଗାରେ ତିନି ପ୍ରକାରର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଦିଆଗଲା, ଏଇଟା ହେଉଛି କରିକୁଲମ। ସୋ କରିକୁଲମ ହେଉଛି ସ୍କୁଲର ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟର ସମାହାର। ଆପଣଙ୍କ ସ୍କୁଲରେ ନାଚ ଗୀତ ଡ୍ୟାନ୍ସ ପିକନିକ୍ ଏକ୍ସକର୍ସନ୍ ଯାହା ଯାହା ହେଉଛି ଏସବୁଗୁଡ଼ା ହେଉଛି କରିକୁଲମ। ତେଣୁ କରିକୁଲମଟାକୁ ଆପଣ ଏନରିଚ୍ କରିପାରିବେ, କିନ୍ତୁ ସିଲାବସ୍ ହେଉଛି ଫିକ୍ସ। ତେଣୁ ଯେଉଁ ସ୍କୁଲଟା ଯେତେ ଭଲ କୁହାଯାଏ, ଯେଉଁ ସ୍କୁଲର କରିକୁଲମରେ ଯେତେ ଅଧିକ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ସାମିଲ କରାଯାଇଥାଏ, ଏଇ କରିକୁଲମ ସେଇଆ ହିଁ କହୁଛି କେମିତି ପଢ଼ାଯିବ, କହୁଛି କ'ଣ ପଢ଼ାଯିବ, କାହିଁକି ପଢ଼ାଯିବ, ଟିଚରର ରୋଲ୍ କ'ଣ, ପିଲାଙ୍କର ରୋଲ୍ କ'ଣ, ପ୍ୟାରେଣ୍ଟଙ୍କର ରୋଲ୍ କ'ଣ, ପିଲାଙ୍କୁ କେମିତି ମୂଲ୍ୟାୟନ କରାଯିବ, ଏସବୁ କଥା ଏଥିରେ ଲେଖା ହେଇଛି। ତାକୁ ପଢ଼ିକି ଆମେ ସେଟାକୁ ନେଇକି କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବାଟା ହେଉଛି ବଡ଼ କଥା। ଅପାଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନ, ଅପା କ୍ଲିଅର ତ କିଛି ପରିମାଣରେ, କିଛି ପରିମାଣରେ ତ 100% କ୍ଲିଅର ମୁଁ କହିପାରିବିନି, ବଟ୍ କିଛି ପରିମାଣରେ। ସୋ କରିକୁଲମ ଇଜ୍ ଡାଇନାମିକ୍, ସିଲାବସ୍ ଇଜ୍ ଫିକ୍ସଡ୍। କରିକୁଲମକୁ ଆପଣ ଯେତେ ଚାହିଁବେ ସେତେ ରୁଧିମନ୍ତ କରିପାରିବେ, ସିଲାବସ୍ ତ ଫିକ୍ସ ଥାଏ। ଆପଣ କ'ଣ ପଢ଼ା ହେବ, ସିଲାବସ୍ ହେଉଛି କ'ଣ ପଢ଼ା ହେବ, କରିକୁଲମରେ ହେଉଛି କ'ଣ ପଢ଼ା ହେବ, କେମିତି ପଢ଼ା ହେବ, କିଏ ପଢ଼େଇବ, କେତେବେଳେ ପଢ଼େଇବ, କି କି ପ୍ରକାରର କାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଇପାରିବ, ମାନେ ପଢ଼ା ହେବା ବ୍ୟତୀତ ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ କାର୍ଯ୍ୟ କରାଯାଇପାରିବ, ଏସବୁଗୁଡ଼ା ହେଉଛି କରିକୁଲମ। ଭେରି ଗୁଡ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍।
तापरे एनी अदर क्वेश्चन ओके सो लास्ट को समाप्त करिबा जे फाउंडेशन स्टेज कौन आमे आज डिस्कशन करले को क्लास प्री स्कूल आरंभ करके क्लास टू पर्यंत फाउंडेशन स्टेज काहीकि गुरुत्वपूर्ण एथपाई गुरुत्वपूर्ण जे एही वयस रे एही श्रेणी गुडा करे 85% ब्रेन रा डेवलपमेंट हुए यदि प्रॉपर इनपुट दिया नजीव पिला यदि एक्सप्लोर करिवने पिला यदि एक्टिविटी रे पार्टिसिपेट करिवने पिला यदि नखो जीव निजे माने निजे तार जो अछि सेल्फ ताकु जदि डिस्कवर न करिवो ता ब्रेन ता ग्रेजुअली वीक हि जे ई डेवलपमेंट होबनी 85% डेवलपमेंट होबनी एवं डेवलपमेंट पे जो खाद्य से खाद्य होची पिला निजे केते एक्टिविटी एंगेज रहिवो एंगेज रही कि निजे उत्तर खोजिया पे चेष्टा करिवो प्रत्येक घटना को सेति पई एही समयटा होची गुरुत्वपूर्ण ए समय रे घुसिबाटा होची ब्रेन को ध्वंस करे किंतु आमर शिक्षा व्यवस्था आपण देखिबे घरे को आरंभ करी कि स्कूल मान करे घुस गोटे पिला आगे जीव दुई दुई चारि चारि दुई छा पथे जो चलेले छ दुई आठ आठ दुई दस एटा कौन था माने तो यही समय किसी घोषिवाटा को पूरा संपूर्ण रेस्ट्रिक्ट कर संपूर्ण बंद कर आदो पिला घोषिवनी पिला नेचुरल एनवायरनमेंट भितर तार जो इनहेरेंट डेवलपमेंट क्वालिटी रही सेटा को जीव जोटा थार्ड प्रिंसिपल टू वर्क फ्रॉम नियर टू फार तार्थ नेचुरल एनवायरनमेंट जहाँ देखुची जो पंच तत्व सेठू से जीव दूर को दूर को दूर जीव तार जो डेवलपमेंटल इनहेरेंट डेवलपमेंट प्रोसेस अच्छी ताकि बुझीव तो काम गुड़ा जब 85% ब्रेन डेवलपमेंट हम जदि घोषेबे ता ब्रेन टा सेल टू डल होई जीव से ऊपर क्लास रे सबुटी अकृत कार्य हम एइट जदि स्ट्रांग हम ऊपर क्लास रे ताको पढीबा दरकार नै से आपे में मारि चलिबो एउट जदि तार ब्रेन को आपण डल कर देले 85% जो ब्रेन डेवलपमेंट हवा ता हैला नै से ऊपर क्लास रे सिकिबो नै सो दिस पीरियड इज वेरी क्रूशियल इन द स्कूल एवं बेस्ट टीचर माने ए पीरियड रे पढिया था जो माने एनालिटिकल थिंकिंग पिला डेवलपमेंट कर परिबे पिला को विभिन्न कार्य रे एंगेज कर परिबे पिला जते कार्य रे एंगेज रहे भलो घोसिबा आको आदो प्रश्न दिया जइबो नाही आमे काहे कि फाउंडेशन स्टेज का गुरुत्वपूर्ण जेतु ब्रेन रा 85% एही स्टेज रे डेवलपमेंट हुए तेनु को प्रकार रा कार्यक्रम कले 85% डेवलपमेंट हबो सेटा होची गुरुत्वपूर्ण यदि आमे तार विपरीत धर्मी कार्य करचोती आमे ब्रेन टाकु डल कर दोचोती तापर से तीनटा डेवलपमेंटल गोल उत्तम स्वास्थ्य फलप्रद भाव विनिमयकारी हम एवं परिवेश एक दलित हम एवं तीन टा डोमेन रे प्रत्येक डोमेन वर्णना करा जाइछि कौन कौन कॉम्पिटेंसी पिलार डेवलपमेंट हम एवं कॉम्पिटेंसी केमिति डेवलपमेंट हम पिला जेते एक्टिव रहइबो निजे काम करइबो किछि पढ़ेबा दरकार नै किछि पढ़ाइ पढ़ाइबो पिला निजे काम करइबो सेटलटा ब्रेन डेवलपमेंट हम एवं पिला सेइ कॉम्पिटेंसी रहबो हासिल करइबो तेणु टीचर को रोल कौन टीचर हूँ जो ट्रेन टीचर जो मॉडल टीचर पिला सहित नाचे पिला सहित कम करेंगे पिला मटी चकुच्च ये जाइए मटी चकटे पाखे बसवे सहित पूरा छुआलिया भाया तोटा बढ़िया है तो बढ़िया सो ये आप बड़ बोली जो फिल करेंगे भाया छुआ हाँ पड़ो देखिए देखो मोटा केमी ना तो बिलटा बढ़िया है मो बिल भल है मटी चकटे चित्र टीचर निजे करेंगे सी करेंगे ये करेंगे तो सेतबेले जाइ कि टीचर को रोल होती फाउंडेशन स्टेज रे सेया ऊपर क्लास को बोले धीरे धीरे रोल चेंज हबो किंतु फाउंडेशन में टीचर को पिला हबो पड़िवो टीचर को पिला सहित नाचियो पड़िवो टीचर को पिला सहित गीत बोलियो पे पड़िवो जे निजो को टीचर बोली भाबे ने से निजो को ने पिला बोली भाबे सेतबेले जाइ कि नि पड़िवो ठाकुर स्वयं को बहुत बहुत धन्यवाद समस्त तरफ समस्त आज निश्चित भाव में इनवेट करेंगे प्राक्टिकाल वेज गोटे प्रश्न आम क्या जितने स्कूल को जीवा नुआ शिक्षा वर्ष आरंभ हम आम सब आम शिक्षा केन्द्र में इम्प्लीमेंट कर पारा तो सी सामर्थ्य से कन्फिडेन्स को लेकिन ग्रुप मान कर आलोचना हो प्राक्टिकाल कमी जीवटा आम आलोचना करते आई एत सुंदर भाव कहे ये 5 वर्ष हूँ बहुत गुरुत्वपूर्ण
ପ୍ରଥମ ପାଞ୍ଚ ବର୍ଷ ଏବଂ ଆମର 80% ଅଭାବ ହୋଇ ସେଇ ପ୍ରି ପ୍ରାଇମେରୀ ଏବଂ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟେଡ୍ ଟେକ୍ସଟ ବୁକ୍ ଷ୍ଟେଜ୍ରେ ଆମେ ଅଛେ 80%। ତେଣୁ ଆମ ଉପରେ ବହୁତ ନିର୍ଭର କରୁଛି ଏ ଶିକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥା ଫାଉଣ୍ଡେସନ କୋର୍ସକୁ ଆମେ କେତେ ସକ୍ସେସଫୁଲି ଆମ ଶିକ୍ଷାକେନ୍ଦ୍ରମାନଙ୍କରେ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିପାରିବା। ମୁଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆଶା କରିବି ଯେ ଆମେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଭାବରେ ଏଠି ଶିଖିବାକୁ ପାଉଛେ, ନିଜେ କାମ କରୁଛେ, ନିଜେ ୱାର୍କସପ୍ରେ ଇନଭଲ୍ଭ ହେଉଛେ, ବେସିକ୍ ଇନପୁଟ୍ ଆକସ୍ ହୋଇଦେଲେ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଏଥିରେ ବହୁତ କଥା କରିଦେଲେ, ତେଣୁ ଆମେ ଆର ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍ ନେବା। ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ସ୍କୁଲକୁ ଯିବା ତାକୁ ଆମେ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବା, ଆସିବ ଅସୁବିଧା ଆସିବ, ଯେଉଁଠି ଅସୁବିଧା ଆସିବ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିବା, କିନ୍ତୁ ଏଟାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ। ଏବଂ ଆମେ ଏମିତି ତ ପାଇଓନିୟର୍ସ, ଆମେ ତାକୁ ହେଡ଼ କରିବା, ଲିଡ଼ କରିବା। ଓଡ଼ିଶାରେ ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ଶିକ୍ଷା ଆନ୍ଦୋଳନ 50 ବର୍ଷ ହୋଇଗଲା ପରେ ଆମେ ଯଦି ଶ୍ରୀଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ଶିକ୍ଷାନୀତି ଏଠି ଆମେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ କରିପାରିବାନି, ତାହେଲେ ଆଖୁ ଭଳି ଦୁର୍ବଳତା ଆଉ କିଛି ରହିବ ନାହାନ୍ତି। ସମସ୍ତେ ଆଶା କରିବା ଯେ ଆମେ ତାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବା, ବିଶ୍ୱାସ ହେଉଛି। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ତାପସ ଭାଇଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଏବେ ଶେଷ କରିବା, ତାପରେ ଇମିଡ଼ିଏଟଲି ବିଶ୍ୱାସ ପ୍ରସନ୍ନ ଭାଇଙ୍କ ପାଖକୁ।